Good morning, all the faculty members of Government Degree College, Pulwama. I welcome you all in the third day of the faculty development program on creation of e-content and MOOCs. We have been conducting this program from Monday. So today is the third day. And we will be discussing today, our lecture will be today on the image editing, which we are using in our content creation. So it's an important tool because everything what we use in our lectures, we have to use the graphics. And the graphics is the image, the video, the audio, what we incorporate, what we embed in our system, what we embed in our lectures. So that is a technical tool what we need to learn to develop our content, because we can say as one image speaks 1,000 words. So if we will set a good picture on our content, that will be pretty easy to comprehend for our students. So it's very important when we design our content, that we put a image in it so that our students can comprehend our lecture or the topic very easily. So today I again welcome Professor Muhammad Iqbal Bhatt, who will be delivering this lecture. Thank you, sir. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I welcome you all to this fourth day of the 1 week faculty development program on MOOCs content creation. And in today's session, we are going to cover image editing. Which is an important component while designing different kinds of e-contents. Whether you want to design e-text, you have to incorporate different kinds of images inside it, or whether you are designing some charts, or whether you are creating videos, all kinds of media requires images. Image is an essential ingredient of all these items. So today we will be covering images, how we can edit images, what are the different kinds of tools and software that are available that you can use for image editing, both online as well as offline. So I will be sharing my presentation.
So our topic for today is image editing and processing. Plus, we will be covering one important software that I think is the magical software for different kinds of media. That is Canva. So I will be showing you what Canva is, how to use Canva, how to avail its free service. And this software is a one-man army. And if you want to do different kinds of image editing or presentations or logo editing or YouTube video designing, it will help you in all kinds of those fields. So it is a one-man army software. It is sufficient that you can use it to go for any kind of image or document or presentation editing. So I will be showing it at the last. So let us start. So these are the topics that we will be covering in this presentation. So first, what is a digital image? Then different types of images. What are the formats available of different images? Then what are the online and offline image editing tools? And we will be covering some. And then last, we will cover this magical software, the Canva. So first, what is a digital image? So a digital image, it is just a two-dimensional representation of an image. Whenever we take any image, whether that is a physical or we take it through with the help of a camera or we scan it, we need to represent it in the computer system. And in the computer system, it is represented as a finite set of digital values. Every image consists of different small teeny pixels, and we capture that information and then we store it as a two-dimensional matrix inside the computer system. So here is an example of an image. You can see this image. So this image, if we see, this is some diagram of the globe or the Earth. And this image, if we divide it into a number of rows and columns, we can then pick up these individual small teeny details regarding this information. These are called pixels, picture elements. And this information is then represented in the computer system in some particular format, and that constitutes our digital image. So on the right-hand side, you can see this smiley, and in this smiley, if we enlarge it or zoom it, we get this image of this diagram of the picture. And if we see, it consists of small dots, and these dots are called pixels. And these pixels are stored inside the computer, and that represents a picture. So these pixel values are typically represent gray levels, or the colors, or the opacities, and we represent them, and then we present them in the form of a two-dimensional matrix, in the form of rows and columns, and that represents an image. Then there are different kinds of images, different types of, different formats of images, and that are used to present the clarity or the quality of the image, and the size will depend on the quality of the image that we will be covering soon. So now, what are different types of images? There are basically two types of images. One kind of image is called a bitmap image and another a vector. A bitmap image is also called a raster image. So if we go for this bitmap image, it consists of small tiny dots of individual colors. When we take some actual scenario or scenery, we capture these small teeny pixel information from this picture and then store it inside the computer. And this bitmap consists of these small, tiny, individual colored pixels. But when we magnify an image, a bitmap image, we get the individual pixels. You might have seen when you zoom in a
an image, you get these small tiny pixels. So for example, I will be showing the example at the end. So first, let us cover this. So these are suitable for realistic scenes. So if we want to capture realistic scenes, which consists of an infinite number of information, for those kinds of images, we go for bitmaps. So what are the famous software that handle these bitmap images? One is the Photoshop, which we most of the faculty members will be maybe well versed with, and then the Paint. So Paint works on bitmap images. Photoshop works on bitmap images. Then we have another kind of images. Those are called vector images. So these vector images are not represented by these individual dots. Rather, they are defined by a mathematical equation. Each vector image is created with the help of mathematical equations. We have mathematical equations for lines. We have mathematical equations for circles. So we combine those equations of an image, and that constitutes a vector image. So this is a vector image. If you see, it consists of two half circles. We can then modify them. It has some control handles. So these are called vector images. But vector images have the quality that if you zoom that image, the quality of the image is not affected. We get the actual image. What? How many times you zoom in or zoom out, you will get the actual quality of the image. These images are mostly suitable for logos or maps or some other objects. For example, if you are creating objects of some computers or cartoons, we use these vector images for those kinds of objects because they retain the quality no matter how much we magnify that image. So what are the famous software that handle these? We have Adobe Illustrator and we have CorelDRAW. These are some of the famous software that handle the vector images. Now, what are different kinds of image formats? Bitmap image formats, and then we will see the vector image formats. Under bitmap image formats, the first and famous one is JPEG, Joint Photograph Experts Group, .jpeg. You might be using these images, and these are called JPEG or JPG images. So these are the bitmap images, and Adobe Photoshop or other famous painting software, they use this JPEG. They can handle these kinds of images. These are compressed images and they provide a good quality at a minimum size. Then we have BMP, bitmap format. These are bitmap images and these are handled by the Paint software. This is another format of the bitmap images. Then we have another type that is PNG. PNG represents portable network graphics images. PNG images have the quality that they can preserve the transparency inside the image. So whenever you create an image, if there is some transparent area inside an image, if you convert it into a JPEG or BMP format, that transparent area will be filled with white spaces. But in case of PNG images preserve the transparent areas. If you have some transparent areas inside your image, the PNG image will represent them as transparent areas. It won't fill them with white spaces. So these are best suitable for graphical interchange over internet. And when we have those images where there are multiple areas having transparency, or we have multiple layered images and then we combine them with transparent areas, for that we can use these PNG images. Another is TIFF images. This is another kind of images that we can use tagged image format. And this is also a representation of bitmap images, and it also compresses the images. And the final one is .GIF, graphic interchange format, GIF. GIF images have the quality that they are a set of images that are continuously run after one another, and they give an illusion
of an animation. If you have seen different kinds of images that change their color, or there are some arrows that change their color, those are GIF images, GIF, because in GIF images, we have an animation. It saves a set of images inside the format, and then when we view those images, they are played one after another, giving an illusion of an animation. So these are the famous bitmap image formats, and mostly we deal with either JPEG or PNG, or in some cases, .GIF. Then what are the famous vector image formats? The first one is .EPS. These are the encapsulated postscript formats, and EPS images are vector images. They save the details of an image in the form of mathematical formulas in PostScript. That is a scripting language, and it stores them inside that. Another one is .SVG, Scalable Vector Graphics. This is a vector graphic format that, again, stores the image format in the form of vector, small, tiny formulas, vector formulas, or mathematical formulas. Then we have Adobe Illustrator format, .AI. Adobe Illustrator is a software that is one side of the coin. If we deal with different kinds of image softwares, bitmap images are handled with Adobe Photoshop, and vector images are handled with Adobe Illustrator. And the format or the extension of the Adobe Illustrator images is .AI. Then we have CorelDRAW file formats, .CDR. This is again a vector image format. So this was a brief introduction about what is an image, what are types of images, and what are different formats of the images. This is essential. This is necessary whenever you are creating or dealing with your content. You should know which kind of image will be helpful, whether you want to use a vector image or whether you want to use a bitmap image. And inside the bitmap image, whether to use a JPEG image or a PNG image or a GIF image. So if you want to preserve the transparency, then definitely PNG image. If you want an image that has some kind of animation, then GIF image. And if you want to use an image that neither has any kind of transparency nor the animation, then you can go for JPEG. And these vector images have the property that they preserve the quality. If we zoom in or we increase the size or decrease the size of the image, the quality of the image is not deformed. Before going to the practical session, we will briefly look at this. What I told is a magical software to deal with different kinds of image designing. So what is this Canva? It is an online graphic designing software. The first thing you have to note is that it is an online graphic designing software. There is no offline version, though the company has promised that soon they will be coming up with an offline version of the Canva. But currently, it is totally a cloud-based application and online graphic designing software. Second, it is used to create professional-looking images. It is a very, what we call it, professional software that has a lot of tools, lot of designers, lot of templates that can be used to create any kind of professional image. And whatever presentations I am creating these presentations inside the Canva. These presentations are designed inside the Canva. So it is a one place for all types of content. Whether you want to create logo, you want to create presentation, you want to create animation, you want to create video, you want to create different kinds of documents, whether your CV or any other kind, I will be showing though. It is dealing with all kinds of content. It is a one shop for all kinds of media. And the good news is, it is free for educational purposes. So it comes with a lifetime license for educational purposes. So if you have an email ID, .edu.in, this is another benefit of the educational email ID. You can avail the facility of this Canva with your educational email ID. So you have to sign up with your educational email ID. You will get the unlimited content.
So now it is practice time. We will be going for the practical session. Before that, if you have any questions, you can ask. कैनवा भी होगा, इसके अलावा भी कुछ है. विल बी कवरिंग कैनवा प्लस सम अदर सॉफ्टवेयर, सो जो इसके लिए काम आते हैं. सो फर्स्ट लेट अस सी सम ऑफलाइन सॉफ्टवेयर. जो ऑफलाइन सॉफ्टवेयर हमें यहाँ पे अवेलेबल है, जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हो, बेसिक इसके साथ भी फ्री आते हैं. सो फर्स्ट इज द पेंट. यू आर ऑल फैमिलियर विद दिस पेंट सॉफ्टवेयर. ये फ्री सॉफ्टवेयर है. पेंट सॉफ्टवेयर, तो पेंट सॉफ्टवेयर ये बिटमैप इमेज इसके पे काम करता है पेंट सॉफ्टवेयर. और पेंट सॉफ्टवेयर में हम बेसिक एडिटिंग, अगर कोई इमेज क्रिएट करनी हो वो कर सकते हो, या अगर ऑलरेडी कहीं आपके पास कोई इमेज है देन यू कैन एडिट इट इनसाइड दिस इमेज सॉफ्टवेयर. तो इस इमेज सॉफ्टवेयर में सिंपल इंटरफेस है, बहुत ज्यादा फैसिलिटीज नहीं है. जैसे हमने देखा था वर्ड और वर्ड पैड, यू कैन कंपेयर फोटोशॉप विद दिस पेंट एज वर्ड इज टू द वर्ड पैड. वर्ड पैड में सिंपल कुछ फैसिलिटीज आती है हमारे पास, लेकिन वर्ड में बहुत ज्यादा वो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है. इसी तरह ये जो है पेंट, ये छोटी इमेजेस के लिए, बेसिक इमेजेस डिजाइनिंग के लिए काम आता है. लेकिन अगर एडवांस्ड के लिए जाना है देन यू हैव टू गो फॉर फोटोशॉप और लाइक सॉफ्टवेयर. सो इसमें क्या कर सकते हैं हम, सो ये हमारा कैनवा एरिया है, इमेज एरिया है. तो इसको आप, इसमें जो इंटरफेस है, आप फर्स्ट काम क्या कर सकते हो, नई फाइल क्रिएट कर सकते हो, उसको सेव कर सकते हो. तो ये तो ऑब्वियस थिंग्स है जो आपको पता ही है. तो इन इमेजेस को आप किसी इमेज को ओपन कर सकते हो, तो उसकी प्रॉपर्टीज देख सकते हो. ये बेसिक है इसमें. देन यू कैन रिसाइज इमेज, जो आपका इमेज, जो इमेज आपकी है उसको रिसाइज कर सकते हो. लेकिन यहाँ पे जो इमेज का साइज आता है, पिक्सल्स में भी आता है और परसेंटेज में भी आता है. तो पिक्सल्स मतलब कितने पिक्सल्स, हॉरिजेंटली और वर्टिकली, क्योंकि मैंने कहा एक इमेज को हम रिप्रेजेंट करते हैं इन द फॉर्म ऑफ टीनी टीनी डॉट्स, दोज आर कॉल्ड पिक्सल्स. सो अगर हम यहाँ पे कोई इमेज देखेंगे फिर उसको जूम करेंगे, मैं दिखाता हूँ वो पिक्सल्स दिखते हैं यहाँ पे. तो या तो आप परसेंटेज में या पिक्सल्स में, अगर आप पिक्सल में देखोगे 1146 पिक्सल्स विल बी ऑन द हॉरिजेंटल साइड एंड वर्टिकली देयर विल बी 909. तो टोटल कितने पिक्सल्स होंगे, 1146 क्रॉस 909, ये मैट्रिक्स बन जाएगी, उतनी इंफॉर्मेशन इसमें सेव हो जाएगी. तो यही रिप्रेजेंट करता है एक इमेज की क्वालिटी, जितने ज्यादा पिक्सल्स होंगे और जितनी ज्यादा पिक्सल्स की इंफॉर्मेशन होगी तो उतनी ज्यादा क्रिस्प इमेज हमारी होगी. जितने कम पिक्सल्स होंगे और इमेज बड़ी होगी, इसका मतलब है पिक्सल्स दूर दूर है ना, उतने बड़े होंगे. तो उसमें जितना बड़ा पिक्सल होगा तो उतने एरिया का वो कलर कवर करेगा, मेगापिक्सल. वो यही होता है, मैं यही दिखाता है कि एक फोटोग्राफ जब आप लेते हो उसमें हॉरिजेंटली कितने पिक्सल्स वो लेता है और वर्टिकली कितने, उनको मल्टीप्लाई करो उतना वो मेगापिक्सल वो बन जाता है, ये पिक्सल्स बन जाते हैं. तो जितना ज्यादा मेगापिक्सल वो होगा उतने टाइनी छोटे छोटे उसमें पिक्सल्स होंगे. जितने ज्यादा छोटे पिक्सल्स होंगे इसका मतलब उतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन वो ले रहा है, तो इमेज क्रिस्प आती है. जितने कम पिक्सल्स होंगे तो उतनी बड़ी बड़े बड़े पिक्सल्स होंगे तो इन्हें इमेज की इंफॉर्मेशन कम आएगी. तो यही फर्क होता है इनमें. तो पहला यहाँ पे आप पिक्सल्स देख सकते हो कितने पिक्सल्स का बनाना है, तो ये आप चेंज कर सकते हो. कभी कभार क्या होता है, किसी साइट पे आपको फोटोग्राफ अपलोड करना होता है और उसमें लिखा हुआ होता है इतने और इतने क्रॉस पिक्सल्स की होनी चाहिए आपकी जो इमेज है, तो वो यहाँ पे पेंट में भी आप कर सकते हो. यहाँ पे इमेज को खोल दो, पेस्ट कर दो और फिर यहाँ पिक्सल्स रख दो. वहां पे लिखा होता है कि ये 512
क्रॉस कुछ पिक्सल की होनी चाहिए। ये एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पे मेंटेन कर रहा है, जितना मैं ये चेंज करूंगा उसी रेशियो के मुताबिक यहाँ चेंज हो रहा है। यू कैन चेंज दैट अगर आप अपनी मर्जी के मुताबिक कोई रखना चाहते हो कि मुझे 5x12 पिक्सल और यहाँ से 200 पिक्सल की इमेज चाहिए, तो मैं ओके कर दूंगा तो ये इतनी ही बन जाएगी। हाँ मैं करता हूँ अभी। मैं यही पे एक इमेज लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। ये मैंने यही से स्क्रीनशॉट लिया और उसको पेस्ट किया। स्क्रीनशॉट मैंने कल आपको दिखाया था कि उसके लिए शॉर्टकट जो है कंट्रोल ये शिफ्ट और विंडोज की और उसके बाद एस, फिर आप स्क्रीनशॉट किसी भी एरिया का ले सकते हो। ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ठीक, मे बी फॉर एग्जाम्पल इफ इट इज अ फोटोग्राफ, अगर ये आपका फोटोग्राफ है तो आप क्या कर सकते हो, इसके अराउंड ये हैंडल्स आते हैं। अगर आप इतनी इमेज बनाना चाहते हो देन यू कैन क्लिक ऑन दिस क्रॉप, जितना आपका एरिया सिलेक्टेड है उतनी ही ये क्रॉप हो जाएगी, ये इमेज इतनी ही बन जाएगी। ठीक, देन व्हाट यू कैन डू, अगर फिर भी आप सेटिस्फाई नहीं हो कि ये इमेज इसकी प्रॉपर्टीज देख सकते हो कि ये इमेज अभी क्या है मेरी, ये इमेज है जो हमारी इमेज है 317x171 की है, 144 dots per inch है इसमें DPI, एक इंच में कितने डॉट्स आ रहे हैं इसमें, रेजोल्यूशन है इसकी, तो फिर आप इसका साइज डिक्रीज कर सकते हो, या तो ऐसे कर सकते हो इस हैंडल्स पे क्लिक करके, और इससे अगर इमेज गायब हो जाती है देन व्हाट कैन यू डू, देन यू कैन रिसाइज इट विद द हेल्प ऑफ दिस। मैं मुझे इतनी पिक्सल उसका चाहिए तो यहाँ पे पिक्सल दे दो। तो 400 पिक्सल की मुझे चाहिए एक साइड से, और यहां से मुझे 200 पिक्सल ही चाहिए, मैं एस्पेक्ट रेशियो में ही रखूंगा और 200 पिक्सल, तो ये इमेज उतनी ही बन जाएगी। ठीक है, ये बेसिक एडिटिंग है अगर आपको कोई इमेज यहाँ पे कॉपी पेस्ट करनी है। देन यू कैन रोटेट दिस इमेज, इसमें ये ऑप्शन है यहाँ पे। देन देयर आर सम एडिटिंग ऑप्शंस, आप इस इमेज के ऊपर पेंट कर सकते हो अगर आपको ये इमेज देखनी है, इस पे आप डिफरेंट डिजाइन यहाँ पे शेप्स दिए हुए ये डाल सकते हो, ब्रश स्ट्रोक्स डाल सकते हो, यहाँ पे आप टेक्स्ट डाल सकते हो, इस पे पेंट ब्रश डाल सकते हो, या पेंसिल से लिख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, या यहाँ पे कलर चूजर है अगर आप कोई कलर, तो हर बार हमारे यहाँ पे कलर जो होते हैं वो आप यहाँ पे पैलेट में देख सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये कलर्स है, फर्स्ट कलर जो मैं यूज कर रहा हूँ ये वाला है। ठीक है, अगर कोई दूसरा कलर भी रखना है जो बैकग्राउंड के लिए है आप ये कर सकते हो, यहाँ पे सिलेक्ट जो कलर आप चूज करोगे उसी कलर की इमेज है जो भी आप यहाँ पे डालना चाहोगे वो बन जाएगी। तो इसको आप फिर चेंज कर सकते हो, जहां पे भी डाल सकते हो, लेकिन एक बार आपने एंटर किया आप इसको फिर ऐसे आप शिफ्ट चेंज नहीं कर सकते, इसके लिए देन यू हैव टू गो फॉर दिस सिलेक्ट। आप इसको सिलेक्ट करना चाहो किसी रेक्टेंगुलर एरिया को और उस एरिया को उठा सकते हो, क्योंकि ये बिट में बन जाता है, इसके ऊपर पेस्ट हो जाता है, तो फिर आप इसको चेंज नहीं कर सकते। तो इसी तरह यहाँ पे फिल, अगर आपको किसी शेप को फिल करना है वो कर सकते हो, या जैसे यहाँ पे मैं पेंट उठाऊंगा उसके बाद कोई कलर उठाऊंगा यहाँ से और किसी एरिया को फिल कर दूंगा, तो जो जो एरिया बाउंड्री में वहां पे आता होगा इसको ये फिल कर देगा। बेसिक एडिटिंग है यहाँ पे, ज्यादा इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये आप यूज कर सकते हो बेसिक एडिटिंग के लिए। उसके लिए ये काम आता है, या बच्चों को सिखाना हो या कुछ पेंट करना हो या छोटी सी इमेज बनानी हो तो उसके लिए अच्छा है, तो उस काम के लिए ये आता है। अदरवाइज व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू गो फॉर सम एडवांस्ड इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर। तो एडवांस्ड इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर हमारे पास अगर आप यहाँ पे देखोगे बेस्ट है जो वर्ल्ड वाइज यूज होता है, दैट इज फोटोशॉप। अगर बिट मैप इमेज की मैं बात कर रहा हूँ, मैं वैक्टर की नहीं कर रहा हूँ। तो अभी जो हमने इमेज बनाई मैंने आपको दिखाया नहीं इसके पिक्सल, मैं यहाँ पे एक स्क्रीन शॉट लेता हूँ।
और पेस्ट करता हूँ। अब मैं इस इमेज को सेव करता हूँ कहीं पे, से फॉर एग्जांपल डेस्कटॉप पे मैं इसको सेव करता हूँ एज टेस्ट इमेज। ये है हमारी टेस्ट इमेज। तो इस इमेज को अगर मैं बड़ा कर दूं, मैं इसको बड़ा करता हूं क्योंकि यहां पे इतना ही जूम दिखा रहा है, जितना आप इसको बड़ा करोगे, देखो यहां पे ये जो ओ आ रहा है ये अब ब्लर्ड थोड़ा सा आ रहा है, जितना आप इसको हम बड़ा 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 करेंगे उतना इस इमेज में क्या हो जाएगा, इसके पिक्सल्स दिखाई देंगे। इसको छोटा थोड़ा सा करते हैं यहाँ पे, ये इससे आगे जूम नहीं दे रहा है, मैक्सिमम जूम इतना ही कर रहा है। ये देखो यहां पे भी अगर हम देखेंगे ये सी जो दिख रहा है छोटे छोटे डॉट्स का बना हुआ है, दीज आर कॉल्ड पिक्सल्स। तो बिटमैप इमेजेस में यही खासियत होती है कि ये इन्हीं पिक्सल्स का बना हुआ होता है, जितना हम बड़ा इमेज को करेंगे उतने ये पिक्सल्स दिखाई देंगे और जितना हम छोटा करेंगे उतने ये गायब हो जाते हैं। तो इसमें अगर आप कोई इमेज डाउनलोड कर रहे हो उसकी जो पिक्सल डेंसिटी है वो बहुत कम है, फिर आप जब कहीं पे डालते हो अगर उसको आप बड़ा करोगे तो उसके पिक्सल दिखाई देंगे, वो डिफॉर्म हो जाती है। और वेक्टर इमेज की क्या खासियत है, अगर वेक्टर इमेज ये होती तो वेक्टर इमेज में जितना भी आप जूम करोगे उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ आते हैं सॉफ्टवेयर कन्वर्टर आते हैं, कुछ सॉफ्टवेयर है मैं इस पे नहीं है अभी इंस्टॉल, तो उसमें आप क्या करते हो एक बिटमैप इमेज को लेते हो कन्वर्ट करते हो। मैं भी फोटोशॉप में भी आपको दिखाऊंगा कि उसमें आप कैसे कर सकते हो, ऑनलाइन वर्जन है फोटोशॉप का। तो इसके बाद जो सॉफ्टवेयर आता है स्मॉल, मैं आपको एक ऑनलाइन सॉफ्टवेयर आप दिखाता हूँ। नहीं, मेगापिक्सल बताता है कि एक इंच में कितने मेगापिक्सल सेव हो जाते हैं, जब आप इमेज क्रिएट करते हो ना वही होता है ना डॉट्स पर इंच, डॉट्स पर इंच वही दिखा, वो सेम होता है। एक सॉफ्टवेयर है ऑटो ड्रा, आप लोगों ने ये यूज किया होगा, सिंपल पेंटिंग के काम आता है ऑनलाइन अगर आप इसको यूज करोगे। तो ऑटो ड्रा क्या करता है, इसमें अगर आप कोई इमेज बनाओगे, दिस इज एआई बेस्ड, AI बेस्ड क्या है, ये आपकी इमेज को पीछे से रिकॉग्नाइज कर रहा है ये क्या बनाना चाहता है, आपको सजेशंस देगा। ये भी बहुत सिंपल सॉफ्टवेयर है कि एडिटिंग के लिए काम आता है। जैसे मैं यहाँ पे यूज करता हूँ, ट्राई करता हूँ हाथी बनाने की, अगर मुझे आया, मैं रफली बना रहा हूँ क्योंकि आपको जब कॉन्टेंट बनाना होगा ना आपको ऐसी इमेजेस की जरूरत पड़ेगी ई कॉन्टेंट के दौरान, या कोई दरख्त चाहिए। अभी मैं माउस से बना रहा हूँ, पता नहीं क्या बन रहा है, नहीं शेप थोड़ी सी इसने ली हाथी की। आप देखो ऊपर, ये ऊपर आपको सजेशन दे रहा है, अगर मैंने इसको कुबड़ा बना दिया लेकिन फिर भी इसने सजेस्ट किया कि इट लुक्स लाइक एन एलिफेंट, AI बेस्ड है, तो क्या ये एलिफेंट ही बनाना चाहते हो, अगर मैं इस पर क्लिक कर दूं तो ये एलिफेंट में कन्वर्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, ये एलिफेंट ही था, ठीक है। तो ये AI बेस्ड है, आपको ऊपर सजेशंस आ जाएगी बहुत सारी कि AI बेस्ड की किसके साथ ये मैच हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसकी आई बनाना चाहता हूँ, नहीं नहीं बन रहा है, तो यहाँ पे आपको सजेशंस आ जाएगी अगर कहीं पे आई के साथ तो ये बिल्कुल मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, क्योंकि मेरा ये टच स्क्रीन है, ये फ्री है,
ऑनलाइन है लेकिन, तो जैसे मैं यहाँ पे आप देखो ये मैंने आंख बना दी, अब अभी भी उसको मेरी आंख नजर नहीं आ रही है। इनमें से कोई एक के साथ ये है ना, ये आई के साथ भी रिकॉग्नाइज हो गया, तो ये आई बना देगा इसको, ठीक है। तो ये रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर है, इसमें आप एडिटिंग कर सकते हो। देन व्हाट यू कैन डू, यू कैन ड्रा, ये तो हो गया पहला वाला मैजिक ड्रा जो रिकॉग्नाइज करता है। दूसरा है सिंपल ड्रा जो रिकॉग्नाइज नहीं होगा, इसको ये रिकॉग्नाइज नहीं करेगा, ये सिंपल ड्राइंग सॉफ्टवेयर है। देन वी हैव, वी कैन प्लेस टेक्स्ट विद सम डिफरेंट टाइप, एंड देन वी कैन फिल द बैकग्राउंड एरियाज विद डिफरेंट कलर्स। यहाँ नीचे कलर्स आपको आते हैं, पैलेट है, आप कोई और कलर भी चूज कर सकते हो, यहाँ पे डिफरेंट कलर्स है, तो उसके थ्रू यह फिल कर सकते हैं हम किसी एक स्पेस को। देन वी कैन एड डिफरेंट शेप्स, जैसे सर्कल एड करना है इमेज, ठीक है। अगर कोई आपको कोई सिंपल ड्राइंग है जो आपके ई कॉन्टेंट में काम आ रही है, यू कैन यूज दिस। देन यू कैन डाउनलोड दिस इमेज, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ये पीएनजी फॉर्मेट में डाउनलोड हो गई, ये मेरी इमेज आ गई, तो ये फॉर्मेट हो गई, ये इमेज मैंने बना दी। अब मैं इसको प्लेस कर सकता हूँ कहीं पे भी, ये मेरी इमेज है, आई कैन यूज इट। चलिए अब 5 मिनट की टी ब्रेक लेते हैं, उसके बाद विल बी बैक। ओके, वेलकम बैक आफ्टर द टी। तो ऑटोड्रा हमने कवर किया, ऑटोड्रा बहुत सिंपल सॉफ्टवेयर है, फ्री है, ऑनलाइन अवेलेबल है, तो इसको भी आप यूज कर सकते हो अगर आपको कोई स्पेसिफिक इमेज बनानी हो या इमेज का कोई पार्ट इसमें से आप कर सकते हो, एआई बेस्ड है। देन वी हैव अनदर सॉफ्टवेयर दैट इज draw.io, ये अच्छा सॉफ्टवेयर है फ्लो चार्ट्स या डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो चार्ट्स आप क्रिएट करते हो या हायरार्कल स्ट्रक्चर का डेटा है, तो उनके लिए यू कैन गेट द डेस्कटॉप वर्जन एज वेल। इसका डेस्कटॉप भी है तो फ्री भी है, इसमें पेड वर्जन भी आता है। तो इसमें आप क्या कर सकते हो, यू कैन क्रिएट डायग्राम्स, डिफरेंट काइंड्स ऑफ डायग्राम्स। आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो, देयर आर डिफरेंट टेम्पलेट्स दैट यू कैन क्रिएट, जिस किस्म के डायग्राम्स आप क्रिएट कर सकते हो। जैसे आपको कोई क्लास डायग्राम क्रिएट करना है, तो ये कंप्यूटर साइंस में है, डिफरेंट क्लासेस, हायरार्कियल क्लासेस या फ्लो चार्ट डायग्राम, ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट, तो इसी तरह बिजनेस रिलेटेड डिफरेंट डायग्राम्स है, इनमें से कोई क्रिएट करना चाहते हो या चार्ट क्रिएट करना चाहते हो वो भी कर सकते हो, या क्लाउड बेस्ड जो डायग्राम्स आते हैं वैसा क्रिएट करना चाहते हो, तो नेटवर्किंग रिलेटेड इस किस्म के डायग्राम क्रिएट करना चाहते हो, तो ये आपको उन सब डायग्राम, जैसे वेन डायग्राम, मैथमेटिक्स में वेन डायग्राम डिफरेंट बनाते हैं, तो वेन डायग्राम क्रिएट कर सकते हो यहाँ पे, इस काम के लिए आता है। तो जैसे फिलहाल हम कोई बेसिक सा डायग्राम यहाँ पे बनाते हैं, या कोई फ्लो चार्ट लेते हैं क्रिएट, तो ये कहाँ पे सेव करना है, आप इसको अपनी ड्राइव के साथ कनेक्ट कर सकते हो, गूगल ड्राइव के साथ या ड्रॉप बॉक्स के साथ, वहां भी सेव कर सकते हो या डेस्कटॉप पे भी सेव कर सकते हो। तो ये बन गया डायग्राम, अब इसको आप मॉडिफाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में डिफरेंट काइंड ऑफ डायग्राम्स आते हैं जिनका इस्तेमाल आप कर सकते हो, और यहाँ पे एक खासियत है कि कनेक्शन अलग अलग डालने की जरूरत नहीं है। जब भी आप किसी भी आइटम के पास जाओगे, ये आपको कर्सर्स दिखाएगा, ये एरोज, इसको ड्रैग करते हुए आपको एरो बन जाएगा, जहां पे आप कनेक्ट करना चाहो वहां कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे एक खासियत है, जैसे मैं यहाँ पे एक और डालता हूँ, मैंने एक रेक्टेंगल लिया, अब इस रेक्टेंगल को मूव करके यहाँ ले रहा हूँ, नाउ आई वॉन्ट कनेक्ट यू टू विद द रेक्टेंगल, तो मैं इस पे जाऊंगा, इस एरो को ड्रैग करूंगा और इसके साथ कनेक्ट कर दूंगा, तो हो गया। अब अगर मैं इसको मूव कर दूं तो ये कनेक्टेड है, ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा। तो अगर आपके कंटेंट में इस काइंड के डायग्राम्स आते हैं, यहाँ तो बहुत सारे आप बना सकते हो, इसका ऑफलाइन वर्जन भी है दैट यू कैन डाउनलोड डायरेक्टली फ्रॉम द प्ले स्टोर, जो माइक्रोसॉफ्ट का प्ले स्टोर है, जैसे गूगल का प्ले स्टोर है वैसे ही माइक्रोसॉफ्ट का अपना है, तो
तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो draw.io और ये डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो, ये फ्रीली अवेलेबल है। तो ये आ गया, इस पे क्लिक करना है और इंस्टॉल करना है। तो जब ये इंस्टॉल हो जाएगा आपके डेस्कटॉप पे ऐसा एक डायग्राम आ जाएगा, आइकन आ जाएगा, आप इसको फिर ऑफलाइन में खोल सकते हो। तो ऐसा ही इंटरफेस है, और कोई भी डायग्राम चार्ट क्रिएट करना हो जो आप बनाना चाहते हो, इंजीनियरिंग रिलेटेड है, यहाँ पे रेजिस्टेंस फिजिक्स के काम आ सकता है, तो वैसे डायग्राम तो ये आप क्रिएट कर सकते हो। और इसमें बहुत सारे लेफ्ट साइड में आपको देखो, जब जिस किस्म का आप डायग्राम खोलोगे ना उसी के मुताबिक आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में आइकन्स मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे इलेक्ट्रिकल गेट्स के रिलेटेड आ रहे हैं, जितने भी फिजिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स के रिलेटेड, तो वो डायग्राम डाल सकते हो, रेजिस्टर से यहाँ पे। तो जब आप कोई किसी किस्म का डायग्राम खोलते हो लेफ्ट साइड में वैसे ही, या आप अगर मोर शेप्स पे जाओगे तो आप ये सारे देख सकते हो कितने किस्म के है। जनरल टाइप के है बहुत सारे डायग्राम्स, बेसिक टाइप के डायग्राम्स, जिस पे आप क्लिक करोगे वो वाला आपको वहां पे दिखाई देगा। एक्टिव डायरेक्टरी एंड्रॉयड रिलेटेड, अगर किसी को कोई किसी एंड्रॉयड का जो इंटरफेस है उसका कोई आइकन डालना है, तो बहुत सारे यहाँ पे आते हैं, देखिए इसमें बहुत ज्यादा आते हैं। इनमें से आप कोई भी यूज कर सकते हो, इट इज फ्री सॉफ्टवेयर, तो बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है, इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो अपने डे टू डे लाइफ में। जो भी कंटेंट आपको डिजाइन करना होगा तो इसमें एडिटिंग इजी है, जब भी आप किसी आइकन पे क्लिक करते हो, जो भी आप ड्रा करते हो ऊपर आपको, तो इसको या तो आप बिहाइंड फ्रंट पे ला सकते हो, जैसे हमारी लेयर्स होती है, अगर कोई ये पीछे ले जाना आगे ले जाना है तो वो कर सकते हो, या कलर फिल कर सकते हो इसमें। इसी तरह आप अगर कोई एरो का स्ट्रक्चर चेंज करना चाहते हो उसके लिए भी यहाँ पे प्रोविजन है, किस किस्म का एरो चाहिए, कनेक्टर किस किस्म का चाहिए, वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इन एडिशन टू दैट यू कैन ऐड सम डायग्राम्स जो यहाँ पे दिए हुए हैं, इक्लिप्स टाइप का, जो भी आपको डालना है, टेक्स्ट डालना है। और जब आप किसी डायग्राम पे या किसी आइकन पे क्लिक करते हो उसकी प्रॉपर्टीज राइट साइड में आपको मिल जाएगी। तो इस राइट साइड में आप इसका इसकी स्टाइल फील कैसा होना चाहिए, लाइन का कलर कैसा होना चाहिए, ओपेसिटी कैसी होनी चाहिए, शैडो पीछे से चाहिए, क्या चाहिए। ओपेसिटी का मतलब है कि ये कितना विजिबल होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं इसको कम विजिबल रखना चाहता हूँ तो यू कैन चेंज इट्स ओपेसिटी, तो यहाँ पे 90 की जगह मैं 10 कर देता हूँ, तो ये बहुत ही धुंधला हो जाएगा, ये देखिए गायब सा हो गया, 10% विजिबल है। तो ये सारा आप चेंज कर सकते हो, बहुत ही ईजी सॉफ्टवेयर है, इसके लिए कोई सीखने की जरूरत नहीं है, इट इज जस्ट टू यूज दैट, आपको ये करना है। और जो बच्चों को कहते हैं ना लर्न बाय डूइंग, इसके साथ खेलो, मल्टीपल फॉर्मेट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, आप किस फॉर्मेट में इसको फिर एक्सपोर्ट करना चाहते हो, यहाँ पे आ जाता है एक्सपोर्ट एज, ये देखो PNG, अब देखो यहाँ पे SVG, अभी मैं कह रहा था ये वेक्टर में इसको कर देगा, अब देखो वेक्टर में क्या खासियत है। चलिए यहाँ पे एक एग्जांपल आ गई, मैं इसको SVG में सेव करता हूँ, SVG वेक्टर है, बिटमैप में नहीं करेगा इसको सेव, तो मैं इसको एक्सपोर्ट कर रहा हूं और डेस्कटॉप पे कहीं पे इसको सेव करते हैं, टेस्ट इमेज के नाम से ही रखते हैं कुछ SVG। ये आ गया टेस्ट, अब देखो ये दिखा रहा है कि ये ब्राउजर में ओपन होगा, क्या हुआ, ये दिखा रहा है कि ये ब्राउजर में ओपन होगा, क्यों, क्योंकि इसमें कोई ऐसा सॉफ्टवेयर नहीं है जो इसको हैंडल कर सके, या तो मुझे एडोब इलस्ट्रेटर में इसको खोलना है, ठीक। तो क्यों, जो पेंट फोटोशॉप इसमें इंस्टॉल मैंने किया है, फोटोशॉप बिटमैप को हैंडल करता है, तो जो ब्राउजर है, ब्राउजर हर टाइप की इमेज को प्रेजेंट डिस्प्ले कर पाता है, तो इसीलिए जब मैं क्लिक करूंगा तो इसको ब्राउजर में दिखाएगा, ये देखिए यहाँ पे आ गया ये। तो अब अगर मैं इसको जूम कर दूं, इसमें डिस्टॉर्शन नहीं, क्योंकि ये इमेजेस से इसको बनाता है, लाइन से, यहाँ पे एक एलिमेंट यहां से यहां तक एक स्ट्रेट लाइन है, फिर यहाँ पे कर्व लाइन है, फिर यहाँ पे लाइन है, ऐसे ही इसको दिखाएगा आपको। वहां पे डिस्टॉर्शन इसलिए थोड़ा सा दिख रहा है क्योंकि स्क्रीन पे आप देख रहे हो, अगर आप मेरे डेस्कटॉप पे देखो कोई डिस्टॉर्शन नहीं है, क्रिस्टल क्लियर है, ठीक है। तो इसकी यही खासियत है इमेज की, जितना बड़ा करो जितना छोटा करो वेक्टर इमेज डिफॉर्म, लेकिन रियलिस्टिक सीन्स के लिए नहीं है, क्योंकि रियलिस्टिक सीन में बहुत ज्यादा डिटेल होती है
उस हर डिटेल के लिए, माइनर डिटेल के लिए एक मैथमेटिकल इक्वेशन वो बहुत टफ हो जाता है, इसलिए वो एक्चुअली उसको प्रेजेंट नहीं कर पाता है। एनिमेशन सॉफ्टवेयर अलग आते हैं ना, उसके लिए एक डे रखा है हमने वीडियो टी। हाँ, गिफ इमेजेस के लिए भी आता है, ऑनलाइन टूल्स भी कुछ आते हैं, और उसमें क्या करना होता है, कुछ इमेजेस आपने ली 4-5, उनका कलर चेंज कर दिया, एक गिफ इमेज बन जाएगी, और फिर उनको कंटिन्यूअसली वो रन करता है। जब आप पीएनजी में सेव, ये गिफ में सेव करोगे, वो खुद ब खुद वो दिखाता है। जैसे हाँ, आप सीधे वर्ड में इसमें डाल सकते हो, वर्ड में खोल दो, वहां पे ये इमेज भी आ जाएगी, एसवीजी आ जाएगी। नहीं नहीं, आप इसको कहीं पे भी पेस्ट कर सकते हो, फिर इंपोर्ट कर सकते हो, या इमेजेस जब आप डालते हो ना वर्ड में, वहां पे ये भी डाल सकते हो। मैंने बोला कि सॉफ्टवेयर यहाँ पे ये दिखा रहा है ब्राउजर में खुलेगा, क्योंकि इसको कोई कंपैटिबल सॉफ्टवेयर दिखा नहीं जिसके जरिए इसको मैं खोलूंगा, इसीलिए इसने ब्राउजर खोल दिया, क्योंकि उसमें तो ये खुलता ही। अगर मैं यहाँ पे, पता नहीं मैंने इसमें इलस्ट्रेटर यूज, हाँ एडोब इलस्ट्रेटर है यहाँ पे, मैं इसमें भी इसको ओपन कर सकता हूँ, क्योंकि ये वैक्टर सॉफ्टवेयर है, इसमें जो भी इमेज या ड्राइंग हम बनाते हैं वो वैक्टर टाइप की होती है, तो इसमें मैं खोलूंगा तो इसमें मैं इसको एडिट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं जिनमें आप इसको एक्सपोर्ट फिर कर सकते हो, पीएनजी, जेपीईजी, पीडीएफ में कर सकते हो, अगर पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ में, या इवन एचटीएमएल, ये आपको इसका एचटीएमएल पेज दे देगा, उसमें भी ये डाल सकते हो, एक्सएमएल में एक यूआरएल बना सकते हो, इसमें बहुत सारे फीचर्स आ जाते हैं, तो जिसमें आप इसको फिर सेव कर सकते हो। तो ये भी एक बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, इमेज ड्राइंग सॉफ्टवेयर है। जैसे ये देखिए, ये test.ev, इसमें एडोब इलस्ट्रेटर में मैंने खोल दिया, तो खुल गया। तो अब अगर मैं यहाँ पे इसको जूम कर दूं, आप जितना भी जूम करोगे आपको पिक्सल्स दिखाई नहीं देंगे, वहां पे दिख रहे हैं, यहाँ पे नहीं दिखेगा स्क्रीन पे, ठीक है, आप वहां पे दिख रहे हो, तो वो थोड़ा सा दिख रहा है ना जैगडनेस साइड में स्क्रीन की वजह से, वहां यहाँ पे देखोगे डेस्कटॉप पे तो कुछ भी नहीं दिखाई देगा। और अगर मैं इस इमेज को देखूं यहाँ पे, आप देखो जब मैं इस पे क्लिक करता हूँ, ये एक लाइन दिखा रहा है, ये देखो, अगर मैं इसको चेंज कर दूं, ये एक इक्वेशन है, इक्वेशन की बनी हुई है, मैं इसको फिर चेंज कर सकता हूं, अगर मैं इसको अनग्रुप कर दूं, ये देखिए ये एक ग्रुप था, इसमें इसने अलग कर दिया इसको, अब इसको मैं मॉडिफाई कर सकता हूँ, कनेक्ट कर सकता हूँ, जैसे ये इसी के पे काम करता है। तो दिस वाज रिगार्डिंग draw.io। उसके बाद जो सॉफ्टवेयर मोस्टली हम यूज करते हैं, दैट इज फोटोशॉप। तो फोटोशॉप जो है एक कंप्लीट इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर है, बिटमैप इमेजेस के काम आता है, तो इसमें आप डिफरेंट काइंड ऑफ इमेज एडिटिंग कर सकते हो, इसमें बहुत सारे टूल्स हैं, प्रोफेशनल जो भी इमेजेस बनती है बिटमैप में वो सारी अक्सर इसी में बनती है, तो इसमें आप डिफरेंट काइंड ऑफ इमेजेस बना सकते हो। तो जैसे मैं कोई नई इमेज क्रिएट करता हूँ, यहाँ पे आपको इंटरफेस आ जाएगा, क्योंकि इस सॉफ्टवेयर पे तो मंथ्स की वीडियो लेक्चर आपको अवेलेबल मिल जाएंगे बहुत सारे, क्योंकि ये छोटा सॉफ्टवेयर नहीं है, बहुत ही डिटेल्ड सॉफ्टवेयर है। और इस को नाम रखो, उसके बाद किस किस्म का डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हो, ठीक है, वेब के लिए है, क्लिप, इसके अलावा साइज दे दो, पिक्सल्स में देना चाहते हो, यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शन है, इंचज में, सेंटीमीटर, मिली पॉइंट, पीकाज में, डिफरेंट, तो मोस्टली हम पिक्सल्स में बनाते हैं। देन रेजोल्यूशन, ये रेजोल्यूशन दिखाता है, जितने ज्यादा पिक्सल्स पर इंच होंगे उसका मतलब है उतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन सेव करनी है, जितनी ज्यादा इंफॉर्मेशन सेव करनी है उतनी ज्यादा स्टोरेज आएगी। आप देखो नॉर्मली ये दिखा रहा है, अगर 7x7 634 पिक्सल की इमेज बनाओगे, इमेज साइज 1.28 में आ जाएगा, ठीक है, अब देखो फर्क कितना पड़ता है, मैं इसको कहता हूं 72 की जगह 300 पिक्सल्स ले लो, इमेज साइज बढ़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये आपको ये भी इंटरफेस देता है कि हर पिक्सल के लिए कितने कलर्स, कितने बिट्स रखनी है, क्योंकि हमारे पास एक पिक्सल के लिए कितनी बिट्स
बिट्स का मतलब है अगर हमने 8 बिट्स रख दी तो 2 रेस पावर 8 कॉम्बिनेशन के कलर्स उसमें सेव हो सकते हैं, अगर मैंने 16 टू रेस पावर 16 किस्म के कलर्स उसमें सेव हो सकते हैं, इसी तरह 32 तो बहुत बड़ा वैल्यू हो जाता है, 2 रेस पावर 32 कलर्स के लिए तो वो तो एक बिलियन आ जाता है। तो इसी तरह 8 बिट का रखना है, अगर आप 1 बिट का रखोगे तो वो नहीं दिखाएगा, उसका मतलब है वो ग्रे स्केल है, ब्लैक एंड व्हाइट, उसमें दो ही कलर है, या तो ऑन है ना या ऑफ है ना, व्हाइट या ब्लैक टोटल। अगर 4 रखेंगे तो 2 रेस पावर 4 16 कलर्स आ सकते हैं, अगर 8 रखेंगे तो 2 रेस पावर 8 इतने कलर्स आप रख सकते हो। जितना हम बिट ज्यादा रखेंगे साइज बढ़ जाएगा, क्योंकि इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन स्टोरेज उसको चाहिए, तो मोस्टली हम 8 बिट की ही रखते हैं। उसके बाद बैकग्राउंड कैसा आना चाहिए, अगर आप इसको फिर पीएनजी में रखना चाहते हो पोर्टेबल, तो बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट आना चाहिए तो आप रख सकते हो, वरना ये कोई बैकग्राउंड दे देगा या किसी और कलर का आप रख सकते हो, ठीक। और फिर कलर प्रोफाइल, ये जब हम फिर इसको एक्सपोर्ट करते हैं फिर प्रिंटिंग के लिए भेजते हैं, तो फिर वहाँ कलर प्रोफाइल्स है, हर प्रिंटिंग प्रेस की अपनी कलर प्रोफाइल होती है, आरजीबी है क्या या किस पे काम करता है, तो वो यहाँ पे है डिफरेंट काइंड्स। बेसिक तो कलर्स हमारे आरजीबी है, रेड ग्रीन ब्लू, तो इसी पे हम बनाते हैं, लेकिन डिफरेंट कलर स्कीम्स है। और उसके बाद ओके कर दो, आपको एक डॉक्यूमेंट ब्लैंक बन जाएगा, ये आ गया हमारा एरिया, ये कैनवास है हमारा जिसपे हमें काम करना है। ऊपर टूल बार है, देन लेफ्ट हैंड ऊपर जो मेन्यू बार है, लेफ्ट साइड में हमारा टूल बार है, राइट साइड में प्रॉपर्टीज आती है, डिफरेंट प्रॉपर्टीज जो इसकी आ जाएगी। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे टूल बार में हमें डिफरेंट ऑप्शंस आ जाती है, सिलेक्शन के लिए हम इस आर्टबोर्ड को उधर इधर मूव कर सकते हैं, देन सिलेक्शन ऑफ डिफरेंट आइटम्स, अगर मैंने इस पे कुछ लिखा है, कुछ ड्राइंग की है, तो उस एरिया को सिलेक्ट कर सकता हूँ, मूव कर सकता हूँ किस एरिया को सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद हमारा यहाँ पे आता है सिलेक्शन टूल्स, कि जब हम किसी एरिया को, पर्टिकुलर एरिया को सिलेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है, पिक्सल बेसल पे सिलेक्ट कर सकते हैं, अभी मैं इसमें एग्जांपल दिखाऊंगा। मैजिकल वैंड आती है हमारी, किसी एक कलर पे क्लिक किया, जितने भी उस कलर के उसके साथ कनेक्टेड होंगे वो सारे सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो जैसे मैं कोई यहाँ पे कोई इमेज ही खोलते हैं जिसमें कुछ बना हुआ होगा, ये जो हमने भी बनाए थे। अब यहाँ पे हम इस इमेज में अगर सिलेक्ट करना चाहे, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन चाहते हैं, तो उस एरिया को सिलेक्ट कर दो। अब इसके अराउंड ये मार्चिंग आर्ट्स जैसा आ जाता है, इसका मतलब है जो मैं एडिटिंग इसके बाद करूंगा दैट विल बी एप्लीकेबल टू दिस एरिया ओनली, सिलेक्ट जो मैंने किया। जैसे मैं इसको डिलीट करता हूँ, डिलीट, इतना ही एरिया डिलीट हो गया। अब पीछे जो ये डब्बे दिखा रहा है दैट इज द सिंबल ऑफ ट्रांसपेरेंसी, इसका मतलब है वहां कुछ नहीं है, ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। तो कंट्रोल जर कहते हैं, या अगर मैं इसको मूव करना चाहूँ, मैं इसी एरिया को मूव कर सकता हूँ, इसको जो भी आपको करना होगा, अगर सर्क्यूलर सिलेक्शन करनी है, इलेप्टिकल सिलेक्शन करनी है, तो इलेप्टिकल कर सकते हो, जैसे आंख को सिलेक्ट करना है तो इसी एरिया को मैं अब डिलीट कर सकता हूँ, बहुत सारी प्रॉपर्टीज है इसकी। देन मैजिक वैंड या मैग्नेटिक लासो, मैग्नेटिक लासो क्या करता है, ये लासो टूल्स है, अगर आप फ्री हैंड कहीं कोई सिलेक्शन करना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ से इस एरिया को सिलेक्ट करना चाहता हूँ, वापस जहां से शुरू किया वहां पे ले जाओ तो ये सिलेक्शन बन जाएगी, ठीक है। अब इस पे आप अप्लाई कर सकते हो। अब इन एडिशन टू दैट पॉलीगन लासो आता है, अब पॉलीगन लासो में क्या आता है, लाइनें आती है, जहां जहां से आप लाइनें ड्रा करोगे वहां से सिलेक्शन हो जाएगी, जैसे यहां से यहां तक, फिर यहां तक, फिर यहां तक, ये लाइनें देता है पॉलीगन्स। जब आप स्टार्ट पे ले जाते हो तो इस कर्सर में एक सर्कल सा आता है, इसका मतलब है कंप्लीट हो गया। अब इस पे आप एडिटिंग करना चाहते हो कर सकते हो। देन वी हैव मैग्नेटिक लासो, मैग्नेटिक लासो का क्या मतलब है, जैसे मैग्नेट चिपकती है ना लोहे के साथ, वैसे ही इसको आप स्टार्ट पे कोई पिक्सल दे दो और उसके बाद इसको मूव कर दो, ये उसी पिक्सल के अराउंड घूमेगा, देखो ये बाहर नहीं जा रहा है, सिलेक्शन उसी पिक्सल के अराउंड कर रहा है, मैग्नेट है। जैसे अगर मैं बाहर भी ले जाऊं तो अब ज्यादा बाहर ले गया, ऑलमोस्ट ये पर प्रिसाइज सिलेक्शन के काम आता है,
जो मैंने इसको दिया ये उसी के अराउंड घूम रहा है। और वापस अपनी जगह पे ले लिया, ये आ गया मेरा यहाँ पे। अब इसमें मैं इसमें फिल कर सकता हूँ कोई कलर, मैं इसकी एडिटिंग जो भी मैं इसको करना चाहूँ। फिर सिलेक्शन मस्ट है इसमें, पहले सिलेक्ट, प्रिसाइज सिलेक्शन। इसके अलावा मैजिक वैंड आती है। इसको मैजिक वैंड क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये मैजिक वैंड ही है। आपको कोई एक एरिया सिलेक्ट करना है जो बाउंड्री के अराउंड है, ये जैसे ये वाइट एरिया है इसके अंदर, मैं इसको सिलेक्ट करना चाहता हूँ। मैंने क्लिक किया, इसने इसी एरिया को सिलेक्ट कर दिया, मैंने डिलीट कर दिया। फिर ठीक है, किसी एक कलर पे इसको ले जाओ, जैसे मैं इस ब्लू को ब्लू पे ले रहा हूँ, तो ये इसी ब्लू को सिलेक्ट करेगा। प्रोवाइडेड जो जो उसके साथ पिक्सल उसी कलर का कनेक्टेड होगा, ये उनको सिलेक्ट कर देगा। ठीक है, इसकी हम टॉलरेंस भी रखते हैं, कितनी टॉलरेंस का रखना है, पूरा कलर मैच होना चाहिए, थोड़ा सा उसमें लीनियंसी होनी चाहिए, तो वो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो अगर वैसी है तो, वो सेटिंग के काम आता है। देन यू कैन क्रॉप द इमेज। ये मैं बेसिक दिखा रहा हूँ, वरना ये बहुत एडवांस सॉफ्टवेयर है। मैं जस्ट वो दिखा रहा हूँ कि अगर आपको कोई इमेज एडिट करनी है बेसिक, आप कर सकते हो इसमें, जो आपको ई कंटेंट डिजाइन करने के काम आएगी। तो जैसे यहाँ पे आप क्रॉप कर सकते हो, क्रॉप का मतलब है टू कट आउट सम पोर्शंस ऑफ द इमेज। ठीक है, तो आपको ये हैंडल्स आ जाएंगे कहाँ से क्रॉप करना है। तो मुझे ये वाइट एरिया नहीं चाहिए, आप इस हैंडल पे ले जाओ, क्लिक एंड ड्रैग कर दो। ठीक है, यहां से भी मुझे ये एरिया नहीं चाहिए। ठीक, एंटर कर दो, अब इमेज इतनी ही रह जाएगी। ठीक है, तो इमेज की प्रॉपर्टीज डिफरेंट यहाँ पे आ जाती है। इसका साइज आप चेंज कर सकते हो, इमेज का साइज जैसे हमने वहां पेंट पे किया था, तो यहाँ पे आपको ये दिखाएगा किस रेजोल्यूशन की बनानी है, कितनी पिक्सल्स की रखनी है। ये वीडियो दिखा रहा है सेंटीमीटर्स में, यू कैन स्विच इट टू पिक्सल्स। नहीं, स्टैंडर्ड आजकल स्टैंडर्ड नहीं आता है इसमें, क्योंकि जितने ज्यादा ये बड़े स्क्रीन आ रहे हैं ना, रेजोल्यूशन बढ़ रही है। ठीक है, हमारा HD आ रहा था, फिर आ गया अल्ट्रा HD, सुपर HD, तो जितने ये बढ़ रहे हैं ना पिक्सल रेजोल्यूशन उतनी बढ़ रही है। आप इमेजेस देखो, पहले 2 मेगापिक्सल के कैमरा आते थे, आज क्या आते हैं, 128 मेगापिक्सल का कैमरा आ रहा है। तो ये तो इसी तरह स्क्रीन की रेजोल्यूशन बढ़ रही है, क्रिस्प आ रहे हैं, जो नए बड़े महंगे स्मार्ट स्क्रीन आ रहे हैं, TV आ रहे हैं, उनकी रेजोल्यूशन बहुत ज्यादा होती है। इसी तरह सिस्टम की, लैपटॉप्स की भी रेजोल्यूशन आती है। अगर आप अपने सिस्टम की रेजोल्यूशन देखना चाहते हो, तो यहाँ पे डिस्प्ले प्रॉपर्टीज में जाओ, यहाँ पे आपको रेजोल्यूशन मिल जाएगी। ये है डिस्प्ले रेजोल्यूशन, 1920x1080, दिस इज ट्रू HD, जिसको हम HD कहते हैं। तो HD इसकी मेरे स्क्रीन की जो प्रॉपर्टी है, ये इसकी रेजोल्यूशन है। यू कैन स्विच इट टू सम लोअर लेवल। अगर मैं काम पे ले जाऊं तो स्क्रीन का साइज बड़ा होगा कि छोटा होगा? जितनी ज्यादा रेजोल्यूशन होगी ना, उतना स्क्रीन छोटा बन जाएगा। अगर आप उसको बड़े रेजोल्यूशन पे ले जाओगे ना, काम करोगे रेजोल्यूशन, तो आपको बड़े देखो जाए, जैसे यहाँ पे मैं 13 पे ले जाता हूँ, आप देखोगे स्क्रीन बड़ा हो जाएगा। वहां पे नहीं, यहाँ मेरे सिस्टम पे। ठीक है, इसीलिए मैंने वापस रख दी, तो ये बड़ा हो जाएगा। जब ग्राफिक्स ड्राइवर आप सिस्टम पे किसी पे ग्राफिक्स ड्राइवर इंस्टॉल नहीं होगा, वहां पे बड़े बड़ी चीजें दिखाई देती है, क्योंकि रेजोल्यूशन को कंट्रोल करने वाला ग्राफिक्स ड्राइवर ही नहीं है। तो दैट इज अ डिफरेंट थिंग। अभी पेंट पे थे हम, तो ये पेंट है, यहाँ पे आप डिफरेंट ऑप्शन आप दे सकते हो इसमें आप। ठीक है, क्रॉप कर सकते हो। देन यहाँ आई ड्रॉपर है, आई ड्रॉपर का काम क्या है, अगर आपको कोई स्पेसिफिक कलर चाहिए, इमेज में ही है, आप उसी को यूज करना चाहते हो, यू कैन यूज आई ड्रॉपर। कहीं पे क्लिक कर दो, वहां पे कौन सा कलर आ रहा है, ये देखो यहाँ पे इसने दिखा दिया, ये वाला कलर है, वही कलर आप फिर कहीं और जगह पे भी अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो देन वी हैव दीज आर यूज्ड फॉर प्रोफेशनल हीलिंग ऑफ द इमेजेस। तो अगर कहीं पे कोई हीलिंग करनी है, कोई दाग धब्बा है फोटोग्राफ पे कहीं, तो आप पैचिंग कर सकते हो उसके लिए, या कभी कभार आप फोटोग्राफ लेते हो उसमें वो रेड आई आ जाता है, तो यहाँ पे रेड आई रिमूवल है। आप आई पे ले जाओ, इस पे क्लिक करो और आई पे ले जाओ, सिलेक्ट कर दो, ये रिमूव कर देगा उसको। ठीक है, तो इसमें बहुत सारी आ जाते हैं। देन यू हैव पेंट ऑप्शन, ब्रश पेंसिल, ये आप कर सकते हो। देन यू हैव स्टैंप ऑप्शन,
क्लोन कर सकते हो। क्लोन का मतलब है कोई एरिया है किसी और जगह पे आप ले जाना चाहते हो, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूं, मैंने क्लिक किया, ये देखो जहां जहां से वो कर्सर जा रहा है ना पहला, ये उस एरिया को क्लोन कर रहा है। यहाँ पे ठीक नहीं आ रहा है, मैं दिखाता हूँ। जैसे मुझे ये वाला एरिया क्लोन करना है, ए, मैं आल्ट और क्लिक कर दूंगा वहां पे, ठीक। अब मैं इसी एरिया को यहाँ पे पेंट करना चाहता हूँ। अब मैं यहाँ पे जब ब्रश चलाऊंगा, अगर मैं इसी के अराउंड चलाऊंगा ना, ये वाला एरिया यहाँ पे कॉपी हो जाएगा, ठीक है। जैसे कोई इमेज हम खोलते हैं कभी कभार, उसकी एक आंख या कोई एरिया उसी को दूसरी जगह पे भी लाना है। इसमें तो ज्यादा वाइट एरियाज है, वैसी इमेज होनी चाहिए जिसमें ये क्लोन भी बहुत काम आता है। जैसे मैं देखता हूँ डाउनलोड्स में कोई इमेज है ऐसी, चलिए इसी को खोलते हैं। मैं इस लोगो को क्लोन करना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पे आल्ट दबा दिया। अब मैं इस लोगो को यहाँ पे लाना चाहता हूँ। अब जितना मैं यहाँ पे पेंट करता जाऊंगा, जो वहां पे लोगो है वो यहाँ पे बनता जाएगा। आ रहा है ना, तो इसको क्लोनिंग कहते हैं, ठीक है। इसके लिए भी ये क्लोन यहाँ पे है। तो देन यू हैव ऑप्शंस रिलेटेड टू हिस्ट्री, इसमें हर जो भी मैं एक्शन लेता हूँ उसकी हिस्ट्री सेव हो जाती है। देन इसमें लेयर्स आते हैं, आप लेयर्स पे काम करते हो, ये जो यहाँ पे है, थोड़ा सा मैं इसको अप करता हूँ। ये लेयर्स है क्योंकि एक ही लेयर है, मैंने कुछ इसमें डाला नहीं, ये उसी पे काम कर रहा है। अब अगर मैं इस पे कोई टेक्स्ट डाल दूं, ठीक, ये एक लेयर बन जाएगी। नाउ आई कैन हैंडल दीज लेयर्स इंडिविजुअली, हर लेयर को मैं इंडिविजुअली हैंडल कर सकता हूं। फिर जिस लेयर को मैं सिलेक्ट करूंगा उसी लेयर को मैं मूव करा सकता हूं, अप या नीचे पीछे आगे कर सकता हूं, जो भी मुझे करना होगा। किसी को विजिबल कर सकता हूं, कोई लेयर मुझे नहीं चाहिए तो इनविजिबल कर दो। तो लेयर्स भी ये काम करता है। सो टेक्स्ट टूल है आपके पास, टेक्स्ट डाल सकते हो। सो दीज आर द बेसिक फंक्शंस ऑफ दिस फोटोशॉप, जो आपके काम आएगी अगर आपको कोई पेंटिंग या कोई इमेज एडिटिंग यहाँ पे करनी होगी तो आप इसका इस्तेमाल कर। आई थिंक दिस इज इनफ फॉर पेंट, क्योंकि इसको मैं ज्यादा यहाँ दिखा नहीं सकता, ये एडवांस सॉफ्टवेयर है। किसी दिन अगर कोई वर्कशॉप हुआ जिसमें खाली ये कवर करेंगे तो फिर इसकी सारी फंक्शनलिटीज आ जाएगी। फोटोशॉप था ये, तो ये जो इमेजेस है इनको आप फिर एक्सपोर्ट कर सकते हो, वो मैंने अभी दिखाया नहीं। आप यहाँ पे इसको फिर एक्सपोर्ट कर सकते हो। आपको पीएनजी चाहिए, अगर इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी चाहिए तो पीएनजी फॉर्मेट में, या एक्सपोर्ट एज पे कर दो, तो ये आपको फिर ऑप्शन दे देगा किस फॉर्मेट, जेपीईजी फॉर्मेट में करना है, क्या करना है। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो फॉर्मेट, ऊपर टॉप राइट पे ये पीएनजी दिखा रहा है। अगर आप कोई और फॉर्मेट डालना चाहते हो तो उसमें आप कर सकते हो। स्लो चल रहा है पीएनजी, इसमें जिप भी आता है क्योंकि उसके लिए नीचे फिर टाइमलाइन में डिफरेंट इमेजेस ऐड करनी पड़ती है, ठीक है। वो हाँ, इसमें एसवीजी भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। कन्वर्ट, अगर आपने कोई इमेज ली उसको एसवीजी में, ये कन्वर्ट कर देगा, उस एसवीजी को आप फिर यूज कर सकते हो। तो इसको कन्वर्ट कर देता है एसवीजी में, वेक्टर में। हाँ सेव करना है ना, इसको कंट्रोल एस करना है, कहीं पे सेव पहले रखना है। इसकी अपनी जो फाइल है ना पीएसडी, फोटोशॉप डॉक्यूमेंट पीएसडी फॉर्मेट में ये सेव करता है, तो इसका अपना फॉर्मेट है ये पीएसडी, आपको ये पहले सेव करनी है। ये जो एडिटिंग आपने रखी है वो उसके लिए, अगर एक्सपोर्ट करना है वो तो है, अगर किसी और फॉर्मेट में सेव करनी है फिर। नाउ फाइनली कमिंग टू कैनवा, तो यहाँ पे मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ। जब आप साइन इन करोगे तो आपको पहले, मैं साइन आउट करता हूँ, यहाँ पे आपको रजिस्टर करना है इसमें,
साइन अप. हाँ है, एजुकेशनल है ना, फ्री है. ईमेल यूज करना एजुकेशनल तब फ्री मिलेगा. अगर आपने जीमेल यूज किया फिर फ्री नहीं मिलेगा. जो भी आप इमेज बनाओगे उसके ऊपर एक लोगो आ जाएगा. ठीक है, तो आपको अपने साइन अप करना है विद यूअर ईमेल आईडी, एजुकेशनल ईमेल आईडी, तब जाके आपको ये फ्री मिल जाएगा. ठीक है, वो इजी है. यहाँ पे साइन अप कर दो और अपना ईमेल आईडी दे दो तो हो जाएगा. यहाँ पे नाम दे दो, ये हो जाएगा, आपको मिल जाएगा फ्री. लेकिन मैं वापस लॉग इन करता हूँ. जब आप लॉग इन करोगे फर्स्ट इंटरफेस आपको यही मिल जाएगा. ये क्लासरूम्स के लिए भी आता है क्योंकि आप इसके साथ स्टूडेंट्स कनेक्ट कर सकते हो. जैसे मैंने ये क्लासरूम यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है टेम्पररी. ठीक है, इसमें क्लास वर्क भी होती है, आप स्टूडेंट्स को असाइनमेंट दे सकते हो, उनसे ले सकते हो, वो बहुत फीचर्स है इसमें. तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या क्या आप कर सकते हो, फिर दिखाता हूँ कैसे कर सकते हो. आप देखो यहाँ पे ये रिकमेंडेड कुछ दिखा रहा है. आप सोशल मीडिया के रिलेटेड इंस्टाग्राम पोस्ट बनाना है, इंस्टाग्राम स्टोरी बनानी है एनिमेटेड सोशल मीडिया के रिलेटेड, टिकटॉक बैकग्राउंड बनाना है, पोस्ट फेसबुक का बनाना है, फेसबुक कवर बनाना है, इंस्टाग्राम स्टोरी बनानी है, ब्लॉग बनाना है, बैनर बनाना है. ये एक कैटेगरी में मैं भी दिखा रहा हूँ आप क्या क्या बना सकते हो. इसलिए मैंने कहा था दिस इज वन मैन आर्मी. ठीक है, अभी आपको लगेगा कि उससे ज्यादा है ये जो मैंने कहा था. यूट्यूब का चैनल आर्ट. ठीक है, जब यूट्यूब चैनल आप कहते हो उसके पीछे एक चैनल आर्ट आती है, एग्जैक्ट साइज आपको देगा, फिर उसके रिलेटेड बहुत सारे टेम्पलेट देगा. ट्विटर पोस्ट क्रिएट कर सकते हो. तो ये तो हो गया सोशल मीडिया. देन इवेंट्स, यू कैन क्रिएट एन इनविटेशन, यू कैन गो फॉर पोस्टर, यू कैन गो फॉर ब्रोशर, यू कैन गो फॉर अनाउंसमेंट टिकट. ठीक है, फेसबुक इवेंट कवर, मार्केटिंग के रिलेटेड इंस्टाग्राम पोस्ट, ये जो अभी दिखाया था. डॉक्यूमेंट्स, आप प्रेजेंटेशन क्रिएट कर सकते हो. जो मैंने प्रेजेंटेशन दिखाई इसी में बनी हुई है. आप A4 डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हो, लेटर साइज, रिपोर्ट क्रिएट कर सकते हो, रिज्यूमे क्रिएट कर सकते हो, ब्रोशर क्रिएट कर सकते हो, मैगजीन कवर क्रिएट कर सकते हो, इनवाइस क्रिएट कर सकते हो. ये टेम्पलेट्स आपको दे देगा इसका. देन यू कैन गो फॉर प्रिंट, पोस्टर, फ्लायर. इसमें एक फीचर ये भी है, डायरेक्टली प्रिंट पैसे अगर है तो उनको दे दो, वो प्रिंट करके भी देंगे. कार्ड क्रिएट कर सकते हो, इनविटेशन, अनाउंसमेंट, वीडियो के रिलेटेड. इसमें आप वीडियो हैंडलिंग कर सकते हो, वीडियो क्रिएट कर सकते हो, यूट्यूब इंट्रो क्रिएट कर सकते हो. ठीक है, एनिमेटेड मीडिया बना सकते हो. स्कूल के रिलेटेड, आप स्कूल में पोस्टर या तो इन्फोग्राफिक, ठीक है, कोई इन्फॉर्मेशन ग्राफिकल फॉर्मेट में देनी है वो दे सकते हो. प्रेजेंटेशन, ब्रोशर, वर्कशीट क्रिएट कर सकते हो. लेसन प्लान के लिए फॉर्मेट देगा, अपना वो लेसन प्लान डाल दो उसमें अपना कॉन्टेंट, तो हो गया तैयार. स्कूल के लिए ईयर बुक, ठीक है, ईयर बुक क्रिएट करके आपको फॉर्मेट दे देगा उसका. क्लास शेड्यूल क्रिएट कर सकते हो, माइंड मैप क्रिएट कर सकते हो. ठीक, देन फॉर योर पर्सनल यूज, तो ये डिफरेंट है. कार्ड्स, फोटो कॉलेज, जो कॉलेज हम बनाते हैं 4-5 फोटोग्राफ एक ही पे डाल दिए तो ये आपको दे देगा प्लेसेस, आपको खाली फोटोग्राफ्स देने. तो ये तो हो गया सिंपल, आप सर्च भी कर सकते हो अगर आपको अपने रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट. दूसरा इसमें खासियत है, आपको कहीं पे सेव करने की जरूरत, ये क्लाउड बेस्ड है तो खुद ब खुद सेव हो जाता है. अब मैं यहाँ पे कोई डिजाइन क्रिएट करना चाहता हूँ, क्रिएट डिजाइन, क्या बनाना चाहते हो, ये आपको ये सारी ऑप्शंस दे देगा. क्या बनाना चाहते हो ये सारी ऑप्शंस आपको दे देगा. मैंने किस पे क्लिक कर दिया, तो जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक प्रेजेंटेशन बनाना चाहता हूँ, ये खुल जाएगा प्रेजेंटेशन. ठीक है, ऑटोमेटिकली एक डॉक्यूमेंट आपके डॉक्यूमेंट्स में बन जाएगा. अगर मैं वापस जाऊं यहाँ पे तो आपके डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पे आप वापस जाओ, ये जो ऑल योर डिजाइन है इसमें एक डॉक्यूमेंट बन जाएगा नया. ये सारे जो मैं बनाता हूँ वो सारे इसमें बने हुए. अब प्रेजेंटेशन जब मैंने ये खोल दिया तो इसका इंटरफेस क्या है, ऊपर आपको ये फाइल मेनू आ जाएगा. ठीक, राइट साइड में आप इस प्रेजेंटेशन का नाम रख सकते हो, डेमो प्रेजेंटेशन. देन यू हैव ऑप्शंस टू शेयर इट, डाउनलोड इट, एंड देयर आर लॉट्स ऑफ ऑप्शंस क्या कर सकते हो इसके साथ, वो मैं भी दिखाऊंगा. देन ऑन द लेफ्ट हैंड साइड यू विल गेट डिफरेंट मेन्यूज, क्या कर सकते हो. पहला आपको टेम्पलेट होगा, जिस किस्म की आपने ये डिजाइन सिलेक्ट किया है उसी के मुताबिक आपको टेम्पलेट मिल जाएगा. जैसे ये दिखा रहा है आप प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हो, देयर आर थाउजेंड्स ऑफ प्रेजेंटेशन टेम्पलेट्स दैट यू कैन यूज. जैसे
यहाँ पे सिंपल प्रेजेंटेशन, तो कौन कौन सी सिंपल प्रेजेंटेशन है, इनमें से कोई डिजाइन आपको पसंद आ गया यू कैन यूज दैट, अगर नहीं तो नीचे जाइए एजुकेशनल टाइप की प्रेजेंटेशन है कोई तो इनमें से कोई डिजाइन देखिए, जैसे मैथमेटिकल लेसन है क्लिक कीजिए, ये आपको दिखाएगा ये टेम्पलेट्स आपको मिल जाएंगे पेजेस। अब मैं कहता हूँ अप्लाई ऑल, बन गया एक, तो ये सारे पेजेस मुझे यहाँ पे आ गए। अब मैं देखूं ये 16 पेजेस थे, 16 के 16 बन गए, दिस इज द फर्स्ट पेज। अब आपको क्या करना है, अब इसमें एडिटिंग करनी है, आपने चूज किया इसको क्लिक यहाँ पे कैंसिल कीजिए और इसको वापस बंद कीजिए, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा सा मिनिमाइज करता हूँ, यहाँ पे रखते हैं। राइट हैंड साइड में यहाँ पे आपको ऑप्शंस आ जाएगी, जूम कितना रखना है, इस पेज को कितना बड़ा बनाना है, आप जब एडिटिंग करोगे फिल करना है 10% 20% 50%, तो जो भी आपको सूटेबल लगे, जैसे आप एडिटिंग करना चाहते हो जूम कर सकते हो। अब आप इनको एज ए कार्ड्स दिखा सकते हो, डिफरेंट पेजेस को देख सकते हो एज कार्ड्स, ठीक है, ये इसकी व्यू है, जैसे आप प्रेजेंटेशन में डिफरेंट व्यूज देखते हो तो वैसे ही आपको दिखा देगा। उसको वापस 25 पे लाते हैं, देन यू कैन गो फॉर फुल स्क्रीन एंड ऑन द लेफ्ट हैंड साइड यू विल गेट अ लॉट ऑफ ऑप्शंस। अब एक पेज को लेते, ये वाला पेज है मेरा, अगर मैंने ये स्क्रीन, ये जो इसको ब्लू लाइन दिखा रहा है, मैंने बैकग्राउंड को सिलेक्ट किया, आई कैन चेंज दिस बैकग्राउंड, जब मैंने इस पर क्लिक किया तो ये ऊपर मुझे इसकी ऑप्शंस दिखा रहा है, आप इसका कलर चेंज कर सकते हो, किस किस्म का कलर रखना है, यहाँ सारे कलर्स है। इसमें एक खासियत ये भी, अगर कोई इमेज आपने इसमें डाल दी है, ये उसमें से खुद पिकअप करता है कलर्स, उन कलर्स में से आप कोई चूज करना चाहते हो, यानी जैसे इसमें ये इमेज है फोटो कहीं पे, इनमें से कोई कलर यूज करना है डाल दो, क्लिक कर दो। इसमें डॉक्यूमेंट कलर्स है, उसके बाद डिफॉल्ट कलर्स है, तो डिफरेंट कलर्स है, यू कैन सर्च फॉर एनी कलर, अगर आपको कोई कलर चाहिए, जैसे मैं यहाँ पे मरून चाहता हूं तो इसने खुद लाया, ठीक है, लिख सकते हो। ये हो गया कलर, हर बार जो भी कोई आइटम आप खोलोगे यहाँ पे, आप उस पर क्लिक कर दो, यहाँ पे ऊपर आपको उसके कलर्स आ जाएंगे और आप कलर चेंज कर सकते हो। देन यू कैन एनिमेट दिस पेज, जब आप प्रेजेंटेशन लेते हो तो उसमें एक प्रेजेंटेशन को एनिमेशन आ जाती है। अब ये फोटो जो आपका पेन ये है ना, जो आपका पावर पॉइंट है उससे थोड़ा डिफरेंट है, क्योंकि पावर पॉइंट में हम इंडिविजुअल आइटम्स को एनिमेट कर सकते, यहाँ पे नहीं कर सकते, ठीक है, इंडिविजुअल आइटम्स को नहीं, ये पूरे पेज को खुद एनिमेट करके लाता है। जैसे मैं इसको ये डिजाइन देता हूँ ब्लॉक या ब्रीथ, तो जब ये पेज ये वाला डिस्प्ले होगा इस डिजाइन में हो जाएगा, ठीक है। आप इसको फिर एक्सपोर्ट कर सकते हो पीपीटी में, वहां पे अगर कोई एनिमेशन डालनी है वो डाल सकते हो, वो यहाँ पे ऑप्शन है, तो जैसे ड्रिफ्ट, तो इस तरह से ये आ जाएगा जब ये पेज पहली बार आएगा। तो ये हो गया एनिमेशन, कितने सेकंड की एनिमेशन चाहिए वो आप कंट्रोल कर सकते हो। ये हो गया पेज के रिलेटेड, देन आई कैन एडिट दिस, इसमें जो टेक्स्ट लिखा हुआ है मैं इस टेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, डबल क्लिक मैंने किया तो ये एडिटिंग मोड में आ जाएगा, जो आपको लेसन में रखना होगा वो आप रख सकते हो। जैसे यहाँ नीचे मैंने इसका बैकग्राउंड कलर थोड़ा सा गलत ले लिया, ये कुछ विजिबल नहीं आ रहा है, येलो डालते हैं, हाँ विजिबल है। तो इस पे टेक्स्ट लगा हुआ है, आप इनमें से किसी भी इमेज को कहीं पे भी शिफ्ट कर सकते हो, मूव कर सकते हो, क्लिक एंड ड्रैग है यहाँ पे, ठीक। अब यहाँ पे कोई भी इमेज है, टेक्स्ट है, मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ, जैसे कंप्यूटर लेसन। अब जब मैंने ये टेक्स्ट सिलेक्ट किया, इस टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज ऊपर आ रही है, क्या प्रॉपर्टीज आ रही है, आई कैन चेंज द फॉन्ट। अब यहाँ पे एक बात याद रखनी है, यू विल गेट 600 प्लस फ्री प्रोफेशनल फॉन्ट्स, इन्होंने फ्री प्रोफेशनल फॉन्ट्स, कौन से प्रोफेशनल फॉन्ट्स है, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो, बहुत सारे फॉन्ट्स दिए हुए हैं, यू कैन अपलोड योर ओन, बहुत जबरदस्त फॉन्ट्स है, इनसे ज्यादा तो किसी की जरूरत नहीं पड़ती, जितने उन्होंने फॉन्ट दिए, तो दीज आर फ्री, यू कैन यूज देम एट ईज, आपको कोई कॉपीराइट की प्रॉब्लम नहीं है, उन्होंने ये खरीद के रखे हुए।
तो उसके बाद यू कैन चेंज साइज, मुझे ये 75 उतना ही आ जाएगा, ठीक है। अब ये फॉन्ट साइज आप इससे भी चेंज कर सकते हो, ये जो हैंडल्स आ रहे हैं इन पे क्लिक कर दो, छोटा बड़ा कर सकते हो, ठीक। अगर टेक्स्ट एक ही लाइन पे नहीं आ रहा है उसको बड़ा कर सकते हो, इस वाली लाइन पे डाल दो, एक ही लाइन पे लाना है, ठीक, ये कर सकते हो आप। देन यू कैन चेंज द कलर, जैसे मुझे ये इस टाइप का चाहिए तो कलर चेंज कर सकते हो, बोल्ड इटैलिक कर सकते हो, इंडेंटेशन चेंज कर सकते हो, इसमें स्पेसिंग दो लाइन्स के दरमियान कितनी होनी चाहिए, अगर इसको बुलेटेड में डालना है तो बुलेटेड डाल सकते हो, नंबर जो भी कर सकते हो। यू कैन ऐड डिफरेंट इफेक्ट्स, अगर इसमें शेडो डालना है तो शेडो डाल दो, किस किस्म का शेडो डालना है, उसका कलर क्या होना चाहिए, ये आप कर सकते हो यहाँ पे। या अगर आप इसको कर्व्ड बनाना चाहते हो तो कर्व्ड टेक्स्ट आ जाएगा, फिर इसके कंट्रोल सेटिंग्स आ जाएगी। इन एडिशन टू दैट, इस पे क्लिक करने के बाद ये थ्री डॉट्स आपको मोर ऑप्शंस मिल जाएंगी, यहाँ पे आ रहा है, इसको थोड़ा सा कहीं और ले जाते, इस पे एटलीस्ट बैठिए। अब यहाँ पे आप इसको अंडरलाइन कर सकते हो, आप इसका केस चेंज कर सकते हो, अगर लोअर केस में डालना है, अपर केस में डालना है, कर सकते हो, ठीक है। देन कलर स्टाइल, वो मैं दिखाऊंगा, ये पेंट ब्रश की तरह है। ट्रांसपेरेंसी चेंज कर सकते हो, ये कितना विजिबल होना चाहिए, 100% होना चाहिए, जो भी आप करना चाहो। आप इसको लिंक बना सकते हो, जब डाउनलोड करोगे क्लिक करने के बाद उस लिंक पे जाएगा, क्लिक करोगे तो ये लिंक के लिए बोलेगा कौन सी लिंक पे जाना है। आप इसको लॉक कर सकते हो, लॉक का मतलब है इस पे अब एडिटिंग नहीं होगी, जहां पे आपने रखा वहीं पे हो जाएगा, एंड देन यू कैन कॉपी इट, डुप्लीकेट कर सकते हो इसका। इन एडिशन यू कैन कंट्रोल इट्स पोजिशनिंग, अगर मैं इस पोजिशन पे क्लिक कर दूं, मैं इसको फ्रंट पे ला सकता हूं, बैकग्राउंड पे ले जा सकता हूं, लेयर्स में, ठीक है। इसके बाद अलाइन कर सकता हूं, अगर टॉप पे अलाइन करना है तो टॉप पे आ जाएगा, पेज के मिडल पे अलाइन करना है, बॉटम पे अलाइन करना है, ठीक। अगर मल्टीपल आइटम्स आप सिलेक्ट करोगे तो उसको अलाइन करने के लिए लेफ्ट अलाइन रखना है, राइट अलाइन, सेंटर कहां पे रखना है, तो ये सारी प्रॉपर्टीज आप इस पे अप्लाई कर सकते हो। तो इस तरह से आप एडिटिंग कर सकते हो इसमें। देन नाउ इफ यू वांट टू पुट योर ओन टेक्स्ट, तो उसके लिए आप इस टेक्स्ट पे जाओगे, कोई और टेक्स्ट डालना है यहाँ पे, आप जब टेक्स्ट पे क्लिक करोगे, एक तो आप सिंपल हेडिंग ऐड कर सकते हो, सब हेडिंग ऐड कर सकते हो, एक साइज की आ जाएगी। देन यू विल गेट सम टेम्पलेट्स, यहाँ नीचे ये डिफरेंट टेम्पलेट्स है, किस किस्म की हेडिंग चाहिए आपको, किस किस्म का टेक्स्ट डालना चाहते हो। जैसे मैं इस किस्म का टेक्स्ट डालना चाहता हूँ, मैं क्लिक करूंगा, एक टेक्स्ट यहाँ पे आ जाएगा। अब इसको मैं एडिट कर सकता हूँ, ये नीचे वाला है, पहले इस वाले को सिलेक्ट करके डबल क्लिक, माय क्लास, तो इसी स्टाइल में आ जाएगा। इसमें आपको थाउजेंड्स ऑफ स्टाइल्स लेफ्ट साइड में मिल जाएंगे, अगर ये हमको फ्री मिल रहा है, एजुकेशनल लाइसेंस है, अदरवाइज दीज आर ऑल पेड, इसके लिए बहुत शायद $9 की कुछ पर मंथ, तो ये बहुत ही फीचर्स है इसमें। देन यू कैन एड डिफरेंट इमेजेस, अगर आप इमेजेस ऐड करना चाहते हो, अपनी इमेजेस आप अपलोड कर सकते हो, कोई भी इमेज, वीडियो ऑडियो जो भी आपको अपलोड करना होगा, जैसे यहाँ पे मैंने बहुत सारी इमेजेस अपलोड करके रखी हुई है जब मैं प्रेजेंटेशन बनाता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपलोड मीडिया पे क्लिक कीजिए, कहाँ से लाना है, गूगल ड्राइव से लाना है, ये भी कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ मैं डिवाइस से अपलोड करना चाहता हूँ, जैसे मैंने अभी ये हाथी बनाया, इसी को लाते हैं, तो ये हाथी यहाँ पे अपलोड हो गया। अब इस हाथी पे क्लिक कीजिए और लाज आपने इस जहां पे आप इसको एडिट कीजिए, कहां पे डालना है, नेट डिस्कनेक्ट हो गया, कहां से फिर चल पड़ा, तो इसको यहां पे डालिए, कहां पे डालना है, साइज आप चेंज कर सकते हो, कलर। अब इतना ही नहीं है, अगर आप गूगल से कोई इमेज लाना चाहते हो, मैं गूगल पे जाता हूं, आप गूगल पे मैं सर्च करता हूँ, जब आप नॉर्मल सर्च करते हो तो आप इमेज भी सर्च कर सकते हो, मैं इमेज पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एलिफेंट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे कोई, आप देखो ये कॉपीराइटेड भी हो सकता है यहाँ पे, ठीक है, ये याद रखना है, आप कोई भी इमेज नहीं ला सकते हो कहीं से। अब मैं यहाँ पे टेस्टिंग के लिए दिखा रहा हूँ, जैसे ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड की तरफ से, यहाँ से इस कॉपी इमेज पे मैंने सिंपली कॉपी किया राइट क्लिक करके, अब यहाँ पे मैं सीधे पेस्ट कर दूंगा, नहीं नहीं ये किसी ने अपनी साइट पे डाला हुआ है तो उनका मटेरियल है,
तो मैंने पेस्ट कर दिया ये इमेज यहाँ पे आ गई। कंट्रोल वी करना है, ये सीधे इसको अपलोड कर देगा। स्क्रीनशॉट कहीं पे ले लो, मुझे कोई स्क्रीनशॉट लेना है तो मैंने स्क्रीनशॉट लिया, मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल इस एरिया का स्क्रीनशॉट लेना चाहता हूँ, ये क्लिपबोर्ड में चला गया। अब मैं अपने पेज पे जाऊंगा और यहाँ पे कंट्रोल वी कर दूंगा तो ये आ जाएगा वहां पे। कहाँ गया, ये आ गया। तो इमेजेस कहीं से भी आप ला सकते हो तो वह यहाँ पे डाल सकते हो, और फिर उन इमेजेस को आप क्या कर सकते हो, इमेज को सिलेक्ट किया इसमें इफेक्ट्स डाल सकते हो। जैसे यहाँ पे ड्यूअल टोन पिक सिलेक्ट करना है, अगर कोई इफेक्ट इस पे डालना है, देन यू कैन फिल्टर दिस इमेज यूजिंग डिफरेंट फिल्टर्स। ठीक है, ये इनको फिल्टर्स अप्लाई करता है इस पे। यू कैन एडजस्ट इट, इसकी ब्राइटनेस कितनी होनी चाहिए, कंट्रास्ट इसका कितना होना चाहिए, सैचुरेशन कलर इसकी कितनी होनी चाहिए, कलर टिंट कितना होना चाहिए, आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। देन यू कैन क्रॉप इट, अगर कट शॉट करना है कुछ तो नहीं करना है। देन यू कैन फ्लिप इट, अगर कोई इमेज लाई उसको फ्लिप करना है हॉरिजॉन्टली वर्टिकली कैसे फ्लिप करना है, जैसे ये साथी को करते हैं। मैं इस इमेज को पहले डिलीट कर देता हूँ, मैं एक हाथी यहाँ पे डालना चाहता हूँ और वहां से एक और हाथी वो उस डायरेक्शन से दिखना चाहिए, मैं इसको कॉपी करूंगा। कॉपी का एक शॉर्टकट यहाँ पे है, आल्ट दबा के रखो और कंट्रोल ये क्लिक ड्रैग कर दो, ये कॉपी हो गया। ठीक, अब मैं चाहता हूँ ये इस तरफ से देखे तो मुझे इसको हॉरिजॉन्टली क्या करना है, फ्लिप, तो मैं फ्लिप पे क्लिक कर दूंगा, फ्लिप हॉरिजॉन्टल आ गया, इसकी तरफ देख रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे आप इमेज एडिटिंग भी कर सकते हो, इसकी पोजीशनिंग चेंज कर सकते हो, ये जो फीचर्स मैंने अभी दिखाए थे वो। देन यू कैन सर्च फॉर थाउजेंड्स ऑफ फोटोज विच आर प्रोवाइडेड फ्री बाय कैनवास, टॉपिक दे दो आपको वो इमेज मिल जाएगी। जैसे आपको यहाँ पे कोई टर्म बोलो, फिजिक्स पे सर्च करते हैं तो फिजिक्स रिलेटेड आपको डिफरेंट बैकग्राउंड इमेजेस आ जाएगी। आप इनको फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हो, दीज आर फ्री, कहीं पे भी जहां पे भी आपको यूज करना होगा यहाँ पे डिफरेंट इमेजेस आपको मिल जाएगी। दीज आर फॉर एजुकेशनल लाइसेंस, थाउजेंड्स ऑफ इमेजेस गूगल सर्च की तरह आपको आ जाएगी। आप यहाँ पे आपको कैटेगरीज भी दिखाएगा, मैथमेटिक्स के रिलेटेड सर्च करना है, इसको लगा कि ये कोई सब्जेक्ट सर्च कर रहा है, या कोई मुझे यहाँ पे चाहिए लैपटॉप की इमेज, तो ये आ गई। ये तो गए फोटोग्राफ्स, दीज आर फोटोग्राफ्स, दीज आर नॉट क्लिप आर्ट इमेजेस। इफ यू वांट टू पुट दीज इमेजेस, ये जो यहाँ पे आ रहा है ना ये बोटल स्टार, दीज आर एलिमेंट्स, थाउजेंड्स ऑफ मिलियंस ऑफ एलिमेंट्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। खाली आपको ढूंढना है कि मुझे क्या ढूंढना है। ठीक है, जैसे गूगल पे मसलन मैं यहाँ पे एक पेन ड्राइव डालना चाहता हूँ, ये आ गई पेन ड्राइव डिफरेंट शक्ल की, कोई एक पेन ड्राइव को उठा के क्लिक एंड ड्रैग कर दिया, यहाँ पे डाल दिया अपनी प्रेजेंटेशन में जहां पे आपको चाहिए, तो डाल दी, बना दी प्रेजेंटेशन। अब ये मैजिक रिकमेंडेशन दे रहा है, पेन ड्राइव के रिलेटेड कुछ एलिमेंट से आप वो ढूंढना चाहते हो, ये खुद हाँ मुझे यही चाहिए, जैसे वेबकैम है, मोबाइल है, इसको लगा ये कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम सर्च कर रहा है। तो यहाँ पे जिस किस्म की भी आपको इमेज चाहिए वो डाल सकते हो, सर्च में डाल दो मिल जाएगी आपको लगभग। मुझे तो अभी तक सारी इमेजेस जितनी मुझे लगी प्रेजेंटेशन में वो सारी मिल जाती है यहाँ पे। तो आप यहाँ पे कोई भी सर्च कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, वरना ये पेड होती है, आप इनको यूज नहीं। और दीज आर वेक्टर इमेजेस, आप इनको जितना बड़ा करो छोटा करो इनकी क्वालिटी डिग्रेड नहीं होगी, दीज आर ऑल वेक्टर इमेजेस। तो उसके बाद आप यहाँ पे फ्लावर्स सर्च कर दो, फ्लावर्स मिल जाएंगे। ठीक है, आपको सर्टिफिकेट बनानी है, सर्टिफिकेट का के लिए डिजाइन एलिमेंट चाहिए, आपको सर्टिफिकेट के डिजाइन एलिमेंट्स मिल जाएंगे, जो कॉर्नर्स में हम डालते हैं फिर वहां यहाँ सजाने के लिए, सारा मिल जाएगा। जो भी आपको सर्च करना है एलिमेंट्स में जाओ एंड देन यू कैन सर्च फॉर, अगर यहाँ नहीं मिलता है तो फिर कहीं और से बना के लाओ, लगभग यहाँ पे सारे एलिमेंट्स आपको मिल जाएंगे जो भी। अब मैं यहाँ पे एक पेज एड करता हूँ, इस पेज पे अगर मैं क्लिक कर दूं ये पेज डुप्लीकेट हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा, और आई कैन एड ए पेज, मैं यहाँ पे एक पेज एड करना चाहता हूँ ब्लैंक। ठीक, अब इस पेज पे You can add placeholders. अगर आप for example मैं तीन images इसमें डालना चाहता हूँ, ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जाओ elements में grids search कर दो, ये grids है, grids का मतलब है जिनमें आप फिर कोई भी image fill up कर सकते हो। कौन सा design आपको चाहिए, मुझे ये चाहिए जिसमें vertically तीन images आती हो, ये आ गए यहाँ पे। अब मुझे इसमें तीन
जी नेट क्यों डिस्कनेक्ट हो रहा है? अब मुझे इसमें तीन इमेजेस डालनी है, ठीक है, वो मैं यहां पे सर्च करता हूं या अपलोड कर सकता हूं। जैसे मैं यहां पे पहले फिजिक्स की इमेज सर्च करता हूं, ये वाली मुझे पसंद आ गई, मैंने ड्रैग करके इस बॉक्स में डाल दी, ये खुद ब खुद एडजस्ट हो जाएगी। अब मुझे इसके बाद चाहिए केमिस्ट्री की कोई इमेज, ये वाली आ गई, मैंने दूसरे वाले बॉक्स में डाल दी तो वो फिट हो गई, ड्रैग करके जहां पे है वहां पे छोड़ना है इसको। उसके बाद मुझे चाहिए बायोकेमिस्ट्री, तो ये आ गई बायोकेमिस्ट्री की इमेज, मैंने तीसरे में डाल दी, तो तीनों डिपार्टमेंट आ गए, ठीक है, जो यहाँ प्रेजेंट भी है। तो इस तरह से प्लेस होल्डर्स या ग्रिड्स के जरिए से यू कैन एड डिफरेंट आइटम्स। तो एलिमेंट्स में ये ग्रिड्स आप यूज कर सकते हो, डिफरेंट ग्रिड्स है, इससे डिजाइनिंग आप कर सकते हो, जिस किस्म की भी डिजाइनिंग। अगर आपको ये नहीं है, कोई छोटा सा फ्रेम चाहिए जिस फ्रेम में मैं फिर फोटोग्राफ भरूं, इस किस्म का चाहिए, सर्कुलर चाहिए, वो फ्रेम यहाँ पे सिलेक्ट कर दो। जैसे मैं इस किस्म की इमेज चाहता हूँ यहाँ पे, अब इसमें कोई आइकन डाल दो, जैसे एजुकेशन को सर्च कर दो, यहाँ पे एजुकेशन की डिफरेंट इमेजेस है, मैं इसको ड्रैग करके इसमें डाल दूंगा। नहीं, आइकन मैंने किया सिलेक्ट, मुझे फोटो करना था, ये मैंने इसमें डाल दिया, या कोई और डालते हैं, ये छोटा विजिबल नहीं है, ये वाला डालते हैं। नहीं, यहाँ यही दिख रहा है आप। तो जिस किस्म की भी आपको एडिटिंग करनी होगी, इमेज जरूरत होगी, कोई आपको एरो चाहिए, तो ये डिफरेंट एरोज आपको मिल जाएंगे, ठीक है, डबल हेडेड एरो, तो ये डबल हेडेड एरो लाएगा, आप जो इसको बोलोगे ये सर्च। तो इसीलिए मैंने आपको कहा था दिस इज ए वन मैन आर्मी, ये बहुत ही डिटेल्ड सॉफ्टवेयर है। अब जब आप लोगों ने ये प्रेजेंटेशन बना दी, अब मैं इसको प्रेजेंट करना चाहता हूं, इस प्रेजेंटेशन को आइदर यू कैन डाउनलोड इट, किस फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हो, इसका वीडियो भी बन जाएगा, वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो, पीएनजी में, जेपेग में, पीडीएफ में, एसवीजी में, वेक्टर ग्राफिक्स में डाउनलोड करनी है करो, एमपी3 वीडियो में, अगर आपने जीएफ में कन्वर्ट करना है तो कर दो, जिस इमेज में उस क्लिक कर दो, ये उसी में इसको डाउनलोड कर देगा। अगर आप शेयर करना चाहो, अगर आपके स्टूडेंट्स भी इसके साथ कनेक्टेड है, उनके साथ शेयर करना चाहते हो किसी क्लासरूम में, मैं यहाँ पे क्लासरूम मैंने बनाया, इस पर क्लिक करूंगा, ये वहां पे शेयर हो जाए स्टूडेंट्स में, वो देख सकते हैं इसको। देन यू कैन क्लिक ऑन दिस ऑप्शन, आप यहाँ पे आपको बहुत सारी ऑप्शंस मिल जाएंगे, यू कैन डाउनलोड इट, यू कैन पुट इट एज एन असाइनमेंट इन योर क्लासरूम, जो कैनवा की क्लासरूम है, आप इसको गूगल क्लासरूम में डायरेक्टली यहाँ से अपलोड कर सकते हो, कनेक्ट करना है, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स जो मैंने कल कहा था ऑफिस 365 का, उसमें कनेक्ट कर सकते, उनको ये इमेज जिस एज इमेज बन जाएगी, ये असाइनमेंट उनको मिल जाएगी वहां पे। हाँ, या एक काम कर सकते हैं, अगर स्टूडेंट्स को नेट चढ़ रहा है ना, आप यहाँ पे प्रेजेंट कर दो, उनको ये लिंक शेयर कर दो, तो साइमल्टेनियसली आप यहाँ से दिखा रहे हो, उनको भी आ रहा है वहां पे, लाइव चल रहा है, ठीक है, अगर आप कनेक्ट हो रहे। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ प्रेजेंट पे, ये प्रेजेंट ऑप्शन आ रही है, मैं अगर प्रेजेंट पे क्लिक करूंगा तो कैसे प्रेजेंट करना है, यहाँ पे शेयर लिंक भी है, ये लिंक जिसको मैं शेयर करूंगा, जो जो पेज में यहाँ से दिखाऊंगा उसको वही दिखाई देगा, ठीक है। अगर आप फिर किसी ऑडियो के थ्रू उनके साथ कनेक्टेड हो, देन यू कैन, ये तो ऑनलाइन है ना, रजिस्टर्ड होने चाहिए, तो फ्री है, ये फ्री है सॉफ्टवेयर, ऑनलाइन है ना, canva.com, उस पर रजिस्टर करना है उनको, वो ये अपना ईमेल भी यूज कर सकते हैं इसमें, वो उनको नहीं मिलेंगे, नहीं मिलेंगे लेकिन कनेक्ट हो जाएंगे। बेसिक कुछ बेसिक बना सकते हो, ठीक है, लेकिन फुल ये जो एजुकेशनल है ये फीचर्स नहीं मिलेंगे आपको फिर, हाँ ये आपको नहीं मिलेंगे। स्टार्ट कहाँ पे है, तो मैं इसको प्रेजेंट कर रहा हूं, तो जिस पेज पे मैं था वही से प्रेजेंट कर रहा है, आप ऐसा ही वैसे स्टूडेंट्स को वहां पे दिखाई देगा जिनके साथ इसको शेयर कर रहे हो, तो आप उनको ये प्रेजेंटेशन डिक्टेट करते जाओ,
ठीक है, तो ये प्रेजेंटेशन उनके साथ शेयर हो जाएगी. देन देयर आर फ्यू मोर ऑप्शंस. आप इसको प्रेजेंट भी कर सकते हो एंड देन यू कैन रिकॉर्ड इट. अगर आप इसकी रिकॉर्डिंग सीधे बनाना चाहते हो तो आप क्या करो, क्लिक कर दो. पहली बार आप जब करोगे तो ये आपको, क्योंकि ये ब्राउजर के थ्रू हो रहा है तो एक्सेस मांगेगा ऑप्शन किसके लिए, माइक के लिए, कैमरा और माइक के लिए. तो आप यहाँ पे सीधे क्लिक कर दो, गो टू रिकॉर्डिंग स्टूडियो. अब क्यों एक्सेस नहीं कर पा रहा है, क्योंकि मैं ऑलरेडी वो जूम को दे चुका हूँ ना एक्सेस, ये उसको अभी यूज नहीं कर सकता. मैं जूम पे कनेक्टेड हूँ तो इसीलिए दिखा रहा है, कोई और एप्लीकेशन इसको यूज कर रही है. आपको कैमरा का एक्सेस देना है, वो देना है, और उसके बाद ये प्रेजेंटेशन आपको आ जाएगी. ये रिकॉर्ड भी हो रही है, आप उसके साथ बातें जो भी आपको इसमें करना है, उसके बाद आपको इसका ये वीडियो मिल जाएगा, फुल वीडियो. ठीक है, तो मैं क्लोज कर रहा हूँ क्योंकि इसका एक्सेस नहीं मिल रहा है उसका. देन यू कैन डू दैट एज वेल. देन यू कैन शेयर इट ऑन फेसबुक, इस प्रेजेंटेशन को, ईमेल. यू कैन प्रिंट इट, ठीक है, एज बिजनेस कार्ड प्रिंट करना है, फ्लायर प्रिंट करना है. अगर क्लिक करोगे इसके बाद ये किसी एजेंट का दिखाएगा, इसकी रेट ये है, तो उसके साथ अगर ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करोगे तो आपको पेमेंट मिल जाएगी. ठीक है, देन यू कैन कनेक्ट इट विथ सम एप्लीकेशन. ये एप्लीकेशन है, जैसे सिंपल बुकलेट है यहाँ पे, ये दो चार एप्लीकेशन है यहाँ पे, उनके साथ आप इसको कनेक्ट कर सकते हो और वहां पे डायरेक्टली ये प्रेजेंटेशन चली जाएगी. ठीक है, अगर आप ये यूज कर रहे हैं तो दिस वाज ए ब्रीफ डेमो. इसमें उसके बाद यू कैन ऐड डिफरेंट म्यूजिक, इसमें खुद ब खुद आ जाता है. यू कैन ऐड वीडियोस, आपको सर्च करने हैं बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, किस किस सेकंड के अगर वीडियो इसमें ऐड करना है. यू कैन चेंज बैकग्राउंड, आपको बहुत सारे बैकग्राउंड मिल जाएंगे, आप चेंज कर सकते हो उनमें से. यू कैन कनेक्ट फ्यू मोर एप्लीकेशंस, जैसे यहाँ आ रही है, जैसे मोर पे मैं लास्ट में जाता हूँ, आप इसके साथ पैक्सल्स. व्हाट इज पैक्सल्स? पैक्सल्स इज ए फ्री ऑनलाइन रिपोजिटरी ऑफ इमेजेस. यहाँ पे आपको फ्री इमेजेस मिलती है. अगर आप यहाँ पे गूगल में जाओगे, पैक्सल्स लिखोगे, ये पैक्सल्स, ये फ्री स्टॉक फोटोज है, इनको आप फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हो. कोई इमेज है, कोई वीडियो है, आप यहाँ पे सर्च करना चाहते हो, जैसे कंप्यूटर साइंस या बैकग्राउंड कोई इमेज है, ये आपको मिल जाएगी हाई रेजोल्यूशन में. किसी एक पे क्लिक कर दो और फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर दो. आप डिफरेंट फॉर्मेट्स में इसको डाउनलोड कर सकते हो, ओरिजिनल, लार्ज, मीडियम, कस्टम, जिस भी साइज का करना है, फिर आप इस इमेज को यूज कर सकते हो. यू कैन डायरेक्टली कनेक्ट विद दिस पैक्सल. यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो पैक्सल यहाँ पे आ जाएगा आपको. यहाँ पे ही सर्च कर दो कोई इमेज और डाल दो. ठीक है, तो पैक्सल के साथ आप कनेक्ट हो जाओगे. Then you can connect with emojis. If you are working on emojis, बहुत सारी वो emojis आते हैं ना, ये तो एक नई लैंग्वेज अब बन गई. कनेक्ट कर दो, इस पर क्लिक कर दो, thousands of emojis आपको यहाँ पे आ जाएगा. आप सर्च कर दो कोई स्माइल, ठीक है, एंग्री, ये वाला एंग्री है तो डाल दो. ठीक है, इसके अलावा then You can go for, अब मैं आपको गिफी नहीं दिखाऊंगा फिलहाल, ये दिखाता हूँ, पिक्सटॉन. आपको कोई कार्टून चाहिए आपकी प्रेजेंटेशन में, तो ये कार्टून यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, किसी कलर, किसी आउटफिट का डाल दो फ्री ऑफ कॉस्ट. ठीक है, तो इतने सारे फीचर्स आपको एक सॉफ्टवेयर में मिल रहे हैं. यदि ये एक प्रेजेंटेशन की मैं बात कर रहा हूँ, आप इसमें जिस किस्म की डिजाइनिंग करना चाहते हो, जिस किस्म का सॉफ्टवेयर बनाना चाहते हो, वो बना सकते हो. तो जैसे मैं यहाँ पे एक सर्टिफिकेट बनाना चाहता हूं, आपको सर्टिफिकेट टेम्पलेट्स मिल जाएंगे. आप एक पे क्लिक कर दो, आपको डिफरेंट सर्टिफिकेट टेम्पलेट्स मिल जाएंगे. जैसे आपको अक्सर सर्टिफिकेट कैसे बनाएंगे, खुद बनाओ, कैनवा पे जाओ, जैसी चाहिए. तो यहाँ पे आपको कुछ टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, इनमें से अगर कोई पसंद आता है उस पर क्लिक कर दो, वो खुल जाएगा. तो ये है सर्टिफिकेट डिजाइन. अब इस सर्टिफिकेट डिजाइन के लेफ्ट साइड में टेम्पलेट्स में आपको बहुत सारे सर्टिफिकेट टेम्पलेट्स मिल जाएंगे. अगर ये पसंद नहीं है, कोई और है तो वो डाल दो. इनमें से कोई सर्टिफिकेट टेम्पलेट पसंद है, देन यू कैन एडिट इट. इसमें डिफरेंट एलिमेंट्स ऐड कर सकते हो, जैसे मैंने डिजाइन एलिमेंट्स कहे थे,
अपने कॉलेज का लोगो डालना है, जो भी अपलोड कर दो डाल दो, टेक्स्ट डालना है, जिस फॉर्मेटिंग में डालना है बना सकते हो। तो आप सर्टिफिकेट क्रिएट कर सकते हो यहाँ पे, देन यू कैन गो फॉर, जैसे मैंने स्कूल के लिए कहा था, अगर आपको स्टूडेंट्स को कोई वर्कशीट देनी है या लेसन प्लान बनाना है ये आपको टेम्पलेट दे देगा किसकी वर्कशीट देनी है, मैथ की देनी है अगर छोटे बच्चों के लिए, वहां तो यहाँ बहुत सारे आपको इंग्लिश या मैथ के मिल जाएंगे, जैसे ये मिसिंग लेटर्स, इसको फिर आप डिजाइन कर सकते हो अपने मुताबिक, ठीक है, इसमें फॉर्मेट आपको मिल जाएगा, तो ये आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे, बहुत अच्छा है ये स्कूल्स के लिए बहुत ज्यादा। आप अपना लेसन प्लान बना सकते हो, डेली लेसन प्लान आप शेड्यूल कर सकते हो, मुझे इस हफ्ते ये लेसन डालने, तो यहाँ पे कोई टेम्पलेट यूज कर दो, ये लेसन प्लान आ गया, क्लास कौन सी है, एक्टिविटी क्या होगी, ऑब्जेक्टिव क्या होगा, तो बना सकते हो। तो इसमें बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे, मैं या अब मैंने यही कहा कि आपको ये खुद देखना है कि इसमें क्या क्या फीचर्स है, अगर कहीं पे आपको कोई डिफिकल्टी आती है देन यू कैन कॉल मी, तो ये आप यूज कर सकते हो, इसमें बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। सो दिस वॉज द बॉस ऑफ डिजाइनिंग द कैनवा, ठीक, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क, अदरवाइज आई विल कंक्लूड इट। ये सब सॉफ्टवेयर आपको ई कंटेंट डिजाइनिंग में काम आते हैं, मैंने कहा ना, मैंने इसलिए कहा था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ई कंटेंट डिजाइनिंग में आपको ये सारे सॉफ्टवेयर काम आएंगे। फिर जब ये ई कंटेंट आप तैयार करोगे फिर प्लेटफॉर्म की जरूरत है, फिर मैं मॉड्यूल दिखाऊंगा, मॉड्यूल नेक्स्ट वर्कशॉप में असली हम करेंगे, तो नेक्स्ट उसमें हम सिर्फ मॉड्यूल करेंगे, फिर मॉड्यूल में कैसे ये कंटेंट डालेंगे, वीडियो कैसे डालेंगे, वीडियो कैसे रिकॉर्ड करेंगे, वो नेक्स्ट सेक्शन में हम करेंगे। तो फिलहाल इतना हो गया, अभी क्वेश्चन किसी को नहीं है, सो थैंक्स फॉर योर पेशेंट हेयरिंग, ठीक है, ये बहुत ही बड़ा और बोरिंग लेक्चर था, सो मजा आ गया, सो माय गुडनेस, तो थैंक्स, और तो नेक्स्ट लेक्चर जो कल होगा तो वो ऑडियो वीडियो पे होगा, यही 11:30 हम करते हैं, ऑडियो वीडियो का कैसे हैंडल करते हैं अब उसकी सॉफ्टवेयर हम देखेंगे, रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे, ठीक है, तो ऑडियो वीडियो नेक्स्ट है, ओके, टिल देन।